Welcome everyone. Thank you for joining us for today's webinar on Boost Your Export Competitiveness Through MSME Scheme, being organized by PEP Council. The objective of this webinar is to empower exporters with knowledge and disseminate information on various incentive schemes of development, micro, small, and medium enterprise, and benefit available for MSME to enhance their competitiveness and boost their exports. Friends, as you are aware, micro, small, and medium enterprise MSME sector has emerging as a highly vibrant and important sector of the Indian economy over the last few decades. MSME not only play significant role in providing large but also helping industrializations of rural and backward area, thereby reducing regional balancing, ensuring more quality distribution of national incomes and wealth. MSME are supporting to large industries as an ancillary unit, and this sector contribute enormously to the social economical development of the country. Ministry of Micro, Small and Medium Enterprise and its organizations are assisting through various schemes and incentive to encourage entrepreneurship, employment and livelihoods opportunities and enhance the competitiveness of MSME in the challenging economic scenario. As per the information published from the Directorate General of Commercial and Intelligence and Statistics, DGCIS, the share of MSME related products in total export from India during 2018-19 is 48.1%, considering those large contribution of MSME in export. It is a very much important that scheme and incentives provided by Ministry of MSME reach to required enterprise and support them to start export or boost export of existing exporters. In our long journey so far, PLAC Council has over the year worked hand to hand with several plastic manufacturers, processors and merchants across the country. Our aim is to collaborate closely with the entrepreneurs and helping in identify challenges and opportunities. That from the formations of our aim and strengthen the growth of the plastic industries. As always, we bring you news, options and insight for the global plastic industries through our PLAC Council, PLAC Connect, sorry, monthly digital magazine and PLAC Council mobile applications. And we hope that you have found those helpful. We do invite you keep sharing your views and presentations with us, and together let's build a great industries for all of us. We are pleased to welcome our speaker of the day, Sri Ashish Kumar Patel, IEDS, Assistant Director from MSME Development Institute, Ahmedabad, for joining us today and agreeing to address our participation on this very important topic. We welcome participation to this webinar and request everyone to take maximum advantage of experts and experience of our speaker. We acknowledge presence of office barrier of various associations from all over India to this webinar. We also welcome COA members and committee members of PEC Council to this webinar. We also acknowledge support extended by the district industry centers and associations for this spreading words among industry colleagues for this webinar. We are sure that today's webinar will be helpful to industry members and entrepreneurs to scale up their business. Stay safe and healthy. Thank you, everyone. Over to moderator for the further proceeding. Thank you, Alpesh sir, for your welcome remarks.
It is my privilege to introduce this our speaker, Mr. Ashish Kumar Padhi, IDS Assistant Director from MSME Development Institute, Ahmedabad. By academic qualification, he is B.Tech in Metallurgy from NIFFT Ranchi. He has worked as an executive in L&T Limited, Odisha, and he has joined MSME since 2012. And presently, he is posted at Ahmedabad. Over to you, Ashish sir, for your presentation. Thank you so much. Thank you, Namanji. Am I hearable? Yeah, we can hear you. Okay. इतना बड़ा जो इंट्रोडक्शन दे दिए नमन जी, इतना बड़ा है नहीं. Myself Ashish Kumar Padhi, Assistant Director, posted at Ahmedabad since 2012 as Assistant Director. आज का जो टॉपिक है कि हिंदी में चलेगा ना? I think so, yes sir. English and Hindi mix will be fine. गुजराती तो मैं समझ जाऊंगा लेकिन बोल नहीं पाऊंगा. इंग्लिश एंड हिंदी ओके. थैंक यू. जैसे कि अभी लास्ट ईयर से COVID-19 का जो सिचुएशन चल रहा है, जो सिनेरियो चल रहा है, पेंडेमिक सिचुएशन, तो उसके वजह से सारे वर्ल्ड में इंक्लूडिंग इंडिया, उसमें हर जगह पे इकोनॉमिक का बहुत बुरा हाल हम लोगों ने देख चुके हैं. एक साल बीत गया है, अभी सेकेंड वेव का भी हमने पीक को भी क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन अभी खतरा टला नहीं और आगे आने वाला है ऐसे सुनने में आ रहा है. तो इसी बीच में गवर्नमेंट की तरफ से ज़्यादा फोकस किया जा रहा है एक्सपोर्ट के ऊपर, कि हम एक्सपोर्ट ज़्यादा करेंगे तो जाके हमारा इकोनॉमी बूस्ट होगा, हमारा इकोनॉमी थोड़ा सा सुधर में आएगा. इसलिए हम बहुत सारे एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल के साथ प्रोग्राम कर रहे हैं, जैसे कि प्लेस काउंसिल के साथ अभी कर रहे हैं, इससे पहले ईपीसी, फिर उसके बाद केमिकल कैपेक्सल, इस सब के साथ प्रोग्राम भी कर चुके हैं. जैसे एक्सपोर्ट का कैसे अपॉर्चुनिटी फाइंडिंग किया जाएगा, उसको कैसे बूस्ट किया जाएगा, और हमारा जो इंपोर्ट जो किया जा रहा है उसका सब्स्टिट्यूशन कैसे हम लोग फाइंडिंग करेंगे, क्योंकि इंपोर्ट हम कम करेंगे तो एक्सपोर्ट का हम ज़्यादा उसमें अपॉर्चुनिटी हम ढूंढ पाएंगे. तो उसके रिगार्डिंग बहुत सारे हेल्थ केयर प्रोडक्ट के ऊपर भी बहुत सारे रिसर्च किया जा रहा है, उसके ऊपर बहुत एनालिसिस हो रहा है, डाटा एनालिसिस हो रहा है. हम लोग एसोसिएशन चैम्बर वाइज हम लोग कंटेक्ट करके उनके साथ क्या क्या प्रोडक्ट बना पा रहे हैं और क्या क्या इंपोर्ट हो रहा है, तो उसके अगेंस्ट में क्या क्या प्रोडक्ट यहाँ से बन पाएगा और यहाँ से बन रहा है उसका फंडिंग करें, उसका डाटाबेस बना रहे हैं. ये सारे काम ग्रेजुअली और साइमल्टेनियसली चल रहा है. तो अभी रही जो मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई, जैसे कि मैं डेवलपमेंट कमिश्नर एमएसएमई डिपार्टमेंट से बिलोंग करता हूँ, मैं उसका रिप्रेजेंट करता हूँ. ये मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई का है, पर यहाँ पे बहुत सारे इंसेंटिव स्कीम है जो कि एमएसएमई सेक्टर का ओवरऑल ग्रोथ के लिए, ओवरऑल उनका बूस्ट के लिए पॉलिसी फॉर्मेशन करता है और ऑल ओवर इंडिया वो पॉलिसी को इम्प्लीमेंटेशन करता है थ्रू द फील्ड इंस्टीट्यूट. तो लेट मी स्टार्ट बाय द प्रेजेंटेशन. नमन जी मेरे को थोड़ा हेल्प करेंगे क्योंकि फर्स्ट बार मैं ये वेबएक्स यूज कर रहा हूँ. इस शेयर में हम जाएंगे ना? राइट. Yes, we can see your screen. Okay, thank you. Okay, let's start. Micro, Small and Medium Enterprises Development Act 2006. ये जो MSME DIA Act 2006 में notification हुआ, जहाँ पे Ministry of Small Scale Industry and Ministry of Agricultural and Rural Industries ये दोनों merge हुआ और Ministry of MSME का formation हुआ. MSME at a glance, मतलब MSME actually करता क्या है कि Government of India, Minister of MSME formulates policies and various schemes for the development and growth of Indian MSMEs. Office of Development Commissioner MSME located at New Delhi is the nodal agency for implementation of policies and schemes formulated by Minister of MSME throughout the country. जैसे कि वहाँ पे policy formation होता है और थ्रू आउट द फील्ड ऑफिस, जो जैसे कि गुजरात में तीन ऑफिस है,
एक हेड ऑफिस अहमदाबाद में है और दो ब्रांच ऑफिस एक राजकोट में और एक सिलवासा में। ऐसे हर स्टेट में ऑफिस है, हेड ऑफिस और ब्रांच ऑफिस, उनके थ्रू से ये पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन होता है थ्रू आउट द कंट्री। आप सबको पता होगा कि एमएसएमई का अभी डेफिनेशन चेंज हो गया है, फर्स्ट जुलाई 2020 से एमएसएमई का डेफिनेशन चेंज हो गया, जो पहले था उसको रिप्लेस करके अभी नया डेफिनेशन हुआ है। माइक्रो में वो इंटरप्राइज आएंगे जिसका इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी अप टू 1 करोड़ और टर्नओवर अप टू 5 करोड़, जैसे स्मॉल में अप टू 10 करोड़ इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर अप टू 50 करोड़, और मीडियम एंटरप्राइजेस इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी अप टू 50 करोड़ और टर्नओवर 250 करोड़। ये अभी नया डेफिनेशन गेजेट हुआ है जो कि एमएसएमई को डिफाइन करता है, और ये सब भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो कि आप सबने इसमें अपडेट हो गए होंगे और सबको पता भी होगा। उद्यम रजिस्ट्रेशन पहले था उद्योग आधार मेमोरेंडम यूएएम था, जो कि 1 जुलाई 2020 से उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इश्यू होना शुरू हो गया है और अभी 31 अप्रैल 2021 से ये मैंडेटरी बन गया है। जो पहले आपका उद्योग आधार मेमोरेंडम था, अगर कोई इसी को अपडेट नहीं किए होंगे तो वो अभी वैलिड नहीं होगा, प्लीज नोट कर लीजिए। जिसका उद्योग आधार मेमोरेंडम पहले है और वो उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इश्यू नहीं किए हुए हैं, अपग्रेड नहीं किए हैं, तो उनका वो वैलिड नहीं होगा। तो इसलिए उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको लेना अभी मैंडेटरी है अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, और सेंट्रल का और स्टेट का, स्टेट गवर्नमेंट का कोई भी पॉलिसी का कोई भी स्कीम का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो ये सर्टिफिकेट आपके पास रहना जरूरी है। तो उसके लिए इसमें क्या हुआ है, उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इसमें ये थोड़ा और डेवलप्ड और अपडेट वर्सन में है। इसमें आपका जीएसटी नंबर, आईटीआर रिटर्न, पैन नंबर, ये सबके साथ, ये 2-3 सर्वर के साथ ये लिंक होकर आपको एक सर्टिफिकेट इश्यू होता है, जिसमें और इसमें ये ऑथेंटिकेट है और ट्रांसपेरेंस है। इसके लिए आपको आधार नंबर चाहिए जो कि पहले वैलिडेट करने के लिए ज़रूरी है, और मोबाइल नंबर तो चाहिए क्योंकि उसमें ऊपर ओटीपी आएगा, फिर पैन नंबर आए चाहिए, बैंक का अकाउंट डिटेल चाहिए, जीएसटी नंबर, आईटी रिटर्न, ये सब चाहिए। लेकिन बाद में नोटिफिकेशन फिर भी अमेंडमेंट हुआ है, जीएसटी नंबर उसमें जो पहले मैंडेटरी किया गया था अभी जीएसटी नंबर ऑप्शनल है, आप उसमें दे सकते हैं या नहीं दे सकते। उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इसमें हमको जब ये इश्यू हुआ, जब ये शुरुआत हुआ 1 जुलाई 2020 से, बहुत सारे उसमें कंप्लेन आया कि हमने कर लिया और हमारे पास कुछ सर्टिफिकेट आया नहीं, कुछ जनरेट हुआ नहीं, क्योंकि बहुत सारे 2-3 वेबसाइट ऐसे फेक वेबसाइट ही उसी टाइम निकले जो कि आपको हो बहुत दिखता रहेगा कि उद्यम रजिस्ट्रेशन है, लेकिन वो दूसरा एजेंट का साइट होता था। तो जो भी किए नहीं होंगे और जो भी उसमें उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में माइग्रेट नहीं हुए होंगे, उनको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज रजिस्ट्रेशन करने के टाइम में प्रॉपर वेबसाइट, ऑथेंटिकेट वेबसाइट को ही आप देखें, ध्यान से पढ़ें, और उसके बाद उसमें सारे जो डाटा है उसमें अपलोड करें और उसका प्रोसेस में आगे बढ़े। उसका प्रॉपर वेबसाइट जो ऑथेंटिकेट वेबसाइट है उद्यम रजिस्ट्रेशन .gov.in, ये यहाँ पे जो लिखा है, सॉरी उद्यम रजिस्ट्रेशन .gov.in, ये .gov.in मतलब ये गवर्नमेंट का साइट होती है, आप हमेशा इसको याद रखिए। इधर इसमें खोल सकते हैं, अभी तो बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि आप इंडस्ट्री कमिश्नरेट गुजरात गवर्नमेंट का साइट खोलेंगे भी वहाँ पे भी ब्लिंक कर रहा है, और आप अगर डेवलपमेंट कमिश्नर एमएसएमई dcmsme.gov.in उसमें भी वो खोलने का ऑनलाइन अप्लाई करने का प्रोसीजर है। मतलब कहने की है कि आप ध्यान रखिए कि आप कोई प्राइवेट एजेंट का साइट में ना माइग्रेट हो जाए, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए कोई चार्जेस नहीं है। बहुत सारे प्राइवेट एजेंसी ऐसे ही साइट खोल के उसमें 2,000-3,000 रुपया चार्ज कर चुके हैं। हाँ, अभी एमएसएमई डाटा बैंक एक हमारा पोर्टल खोला है, उसमें रजिस्ट्रेशन इसलिए जरूरी, इसमें सारे डाटा अपडेट करना इसलिए जरूरी है कि एक तो आपका जो सारे डाटा, जो उसमें 3-4 पेज खुलते हैं जिसमें पूरा आपका
कंपनी का नाम, एड्रेस, मैन पावर, कितना एनर्जी कंजम्पशन होता है, रॉ मटेरियल, बहुत सारे छोटे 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 डाटा इसमें पूछा जाता है। ये डाटा आप जब तक गवर्नमेंट के साथ शेयर नहीं करोगे तो गवर्नमेंट पॉलिसी फॉर्मेशन के टाइम में ये सारी चीज को ध्यान में रखती है कि ये सारी चीज हमारा क्राइटेरिया, ये सारी चीज हमारा मतलब पॉलिसी बनाने के टाइम में हम ये सारे पॉइंट को सोचेंगे। तो ये डाटा आपसे आप ही दोगे तो हमारे पास ये डाटा आएगा और हमारा ये हमारा डाटाबेस पे रहेगा। तो इसलिए ये एमएसएमई डाटा बैंक में आप जरूर अपना डाटा इसमें सबमिट करिए, तो ये आपके ही हित के लिए ये फिर वापस आएगा पॉलिसी का डेवलपमेंट होके, पॉलिसी का अपग्रेड होके। तो कोई भी बेनिफिट, कोई भी स्कीम का बेनिफिट लेने के लिए ये अभी मैंडेटरी कर दिया गया है। माई एमएसएमई, ये अभी आजकल सारे स्मार्टफोन आप लोग यूज करते हैं, तो स्मार्टफोन में एक ऐप हमने लॉन्च किया हुआ है माई एमएसएमई ऐप आप इंस्टॉल कर लीजिए, तो वहाँ पे आप सारे स्कीम का बारे में जान सकते हैं, वहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। और जैसे ऐप जैसे अपडेट होता है पीरियोडिकली, तो उसमें सारे जो अमेंडमेंट होता है उसमें भी अपडेट होता है। मतलब ये आपके मोबाइल में हैंडी मोड में आ गया कि आप इसको देख सकते हैं, आप इसको रिफर कर सकते हैं। अभी एक बहुत इम्पोर्टेंट पॉलिसी है जो कि पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी 2012 में इसका गेजेट नोटिफिकेशन हुआ था, इसके बारे में मैं बताता हूँ। आप जानते हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट, मिनिस्ट्री, डिपार्टमेंट ऑफ और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, ये सारे मतलब इंडिया में जितने सारे सेंट्रल मिनिस्ट्री है, सेंट्रल ऑफिस है और पब्लिक सेक्टर पीएसयू है, सेंट्रल पीएसयू है, ये सबका 25 एनुअल प्रोक्योरमेंट का 25% वो लोग एमएसएमई सेक्टर से लेना मैंडेटरी है। मतलब आप जितने सारे सीपीएसयू देखते हैं, जैसे कि ओएनजीसी, रेलवे, एयर इंडिया, गेल, आपका जितने सारे जो एयरफोर्स हो गया, फिर नेवी हो गया, ये सारे, और जितने सारे सेंट्रल मिनिस्ट्री है, हमारा ऑफिस, बहुत सारे जो सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑफिस है, हमारा एनुअल प्रोक्योरमेंट का 25% हम एमएसएमई सेक्टर से लेना मैंडेटरी है। उसमें भी मतलब वो रिजर्व है, और 25% से भी 25% तो रिजर्व है, उसमें 5% एससीएसटी के लिए रिजर्व है और 3% वुमेन के लिए रिजर्व है। मतलब हाँ, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है नमन जी? कैरी ऑन प्लीज, कैरी ऑन सर। और उसमें ये तो हो गया बिजनेस अपॉर्चुनिटी जो मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई ओपन किया है एमएसएमई सेक्टर के लिए। और सेकंड इसमें बेनिफिट ये है कि अगर मानो आई थिंक वी लॉस्ट कनेक्टिविटी विद स्पीकर, kindly yes. Be patient, he will be joining soon. अगर उसमें वो राजी होता है तो फिर L1 में उसको फिर टेंडर का मतलब जैसे टाइप ऑफ टेंडर, अगर उसमें स्प्लिटेबल है तो उसको कुछ परसेंटेज दिया जाएगा, फिर अगर नॉन स्प्लिटेबल है तो वो एमएससी जो L1 में आएगा उसको 100% दिया जाएगा। ये एक बेनिफिट है। और जरा रिपीट कीजिए ना आशीष जी, जरा हम लोग ने आपने मिस किया, जरा वापस रिपीट कीजिए ना। जैसे कि आप थर्ड पॉइंट देख लिए, इन टेंडर पार्टिसिपेटिंग एमएससी कोटिंग प्राइस विद इन प्राइस बैंड ऑफ L1 प्लस 15% शैल बी अलाउड टू सप्लाई 25% ऑफ टोटल टेंडर वैल्यू बाय ब्रिंगिंग डाउन देयर प्राइस टू L1। इसको अगर मैं समझाता हूँ, अगर मानो कि कोई लार्ज स्केल उसमें टेंडर में बिड किया है और वो L1 है, और एक्स कंपनी जो कि एमएससी में आता है और वो L1 नहीं है, लेकिन वो 100 रुपया टेंडर में बिड किया है और वो L1 में है और ये 115 रुपया, तो 115 रुपये वाला एमएससी को इनवाइट किया जाएगा नेगोशिएशन के लिए कि भाई तुम 100 रुपये में आ सकता है क्या। अगर आ सकता है, अगर वो राजी हुआ, अगर वो डील हुआ, तो टोटल टेंडर का 25% एमएसएमई को जो आएगा उसको दिया जाएगा और बाकी 75% वो जो ओरिजिनल L1। मतलब इसमें है कि L1 में अगर नहीं है तो उसको इनवाइट किया जाएगा नेगोशिएशन के लिए।
और इसमें आपका जो टेंडर कॉस्ट और ईएमडी ये सारे एग्जम्पशन हो जाएगा, क्योंकि उसमें आप जैसे एमएसएमई सेक्टर आप जैसे उसमें जो ऑनलाइन टेंडरिंग सिस्टम होता है वहाँ पे आप सबमिट करते हैं तो वो ऑटोमेटिक वेब आउट हो जाएगा टेंडर कॉस्ट और एक्चुअल एर्नेस्ट मनी डिपॉजिट ईएमडी जो इसको बोलते हैं वो वेब आउट हो जाएगा, क्योंकि आपको डिपॉजिट। हाँ जी सर, ये पर्टिकुलर माइक्रो एंड स्मॉल इंडस्ट्रीज के लिए रहेगा या मीडियम के लिए भी फॉलो होगा? नहीं, मीडियम नहीं, ओनली माइक्रो एंड स्मॉल एमएसई। ओके, थैंक यू। तो ये उसके बारे में लिखा है जो कि एमएसएमई मतलब एमएसई जो है वो ये तो पहले की था, लेकिन अभी तो उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के बिना कहीं पे भी ये वैलिडेट नहीं होगा या ऑथेंटिकेटेड नहीं होगा कि आपको टेंडर के लिए ये बेनिफिट्स आ रहे पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी के जो बेनिफिट है आप ले सके हो अगर आपके पास उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है। उद्यम रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट तो मैंडेटरी है। ये पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी 2012 का मॉनिटरिंग सिस्टम जो है ये संबंध .msme.gov.in ये वेब पोर्टल है जिसको मिनिस्ट्री लेवल पे इसको मॉनिटरिंग किया जाता है, क्योंकि सारे मिनिस्ट्री को टारगेट है कि भाई आपका 25% आप उसमें से प्रोक्योर करना जरूरी है, तो उनको पीरियडिकली क्वार्टरली उनको रिव्यू करना होता है कि भाई हमने इतना एमएससी सेक्टर से लिया, इतना एससी एसटी से लिया, इतना वुमेन एंटरप्रेन्योर से वुमेन जो सेक्टर से लिया। तो ये सारे डाटा मॉनिटरिंग होता है हायर लेवल पे और वहाँ से फिर डाउनवर्ड डाउनस्ट्रीम में फिर ये कन्वे होता है कि सपोज ये ONGC अहमदाबाद एसेट है तो ONGC अहमदाबाद एसेट अपना डाटा ONGC उनका हेडक्वार्टर से आएगा कि भाई यहाँ से कितना ये लोग अचीव किए, और जानकर बहुत खुशी होगी ये लोग 25% से धीरे धीरे, पहले तो कोई भी स्कीम इम्प्लीमेंट करने में मुश्किलें तो होती है कि बहुत सारे अवेयरनेस करना पड़ता है हम लोग उसमें पूरा गुजरात में बहुत सारे सिटी में जाके उसमें वेंडर डेवलपमेंट प्रोग्राम किए, ये पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी के ऊपर बहुत सारे अवेयरनेस किए बहुत सारे उसमें, तो धीरे धीरे ये डेवलप होके अभी अच्छा खासा इन लोगों का टारगेट अचीव हो रहा है। अभी जो एक बहुत बड़ा रहता है एंटरप्रेन्योर के लिए कि डिले पेमेंट, उसके लिए भी हमारा यहाँ पे एक अच्छा पॉलिसी है डिले पेमेंट टू एमएसई जो है। इसमें ये है कि ये पहले ऑफलाइन था, अभी तो सारी चीज ऑनलाइन ही हो गया है, आपको ऑनलाइन ही सबमिट करना होता है आपका जो कंप्लेंट। तो उसमें फैसिलेशन सेल एक हर स्टेट में खोला हुआ है जो कि उसका चेयरमैनशिप इंडस्ट्री कमिश्नर उनका चेयरमैनशिप में ये फैसिलेशन सेल रन करता है। तो यहाँ पे आपको जैसे कि ये जो डिले पेमेंट जो एक्ट है इसमें ये सारी चीजें बायर टू मेक द पेमेंट इट इज हिज लायबिलिटी, वो मतलब बायर उसको पेमेंट आपको देना ही होगा। लायबल टू पे कंपाउंड इंटरेस्ट विथ मंथली इंटरेस्ट एट द रेट 3 times ऑफ द बैंक रेट नोटिफाइड बाई RBI। थर्ड है आउटस्टैंडिंग पेमेंट टू MSE इज टू बी शोन सेपरेटली बाई डिफॉल्टर, ऑडिटर हैज टू एंश्योर द पॉइंट नंबर सी, और नो टैक्स बेनिफिट ऑन आउटस्टैंडिंग पेमेंट टू डिफॉल्टर। ये सारे चीज उसमें प्रोविजन है और उसके रिगार्डिंग आपको ऑनलाइन अगर आपको पास इस टाइप का कुछ केस है और कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो आपको इसमें समय कंप्लेन लॉज करना है samadhan.msme.gov.in। इसमें आपका कंप्लेन लॉज करेंगे तो साइमल्टेनियसली आपके पास एक नोटिफिकेशन जाएगा और आपका जो डिफॉल्टर जो पेंडिंग जिसके पास जो पेमेंट पेंडिंग किया है उसके पास जाएगा। तो इसका जो प्रोसेस है कि जैसे पहले एक नोटिस जाएगा उसके बाद 1 month के अंदर दोनों के लिए टाइम दिया जाएगा, 1 month के अंदर अगर दोनों म्यूचुअल कंसर्न में ये सारे चीज़ को अगर रिजल्व कर पाते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं तो ये फिर लीगल मैटर में ये कन्वर्ट हो जाएगा। लीगल मैटर में कन्वर्ट हो जाएगा तो इसमें आज सेमी जुडिशियली जो मैटर होता है उसी हिसाब से ये प्रोसीडिंग होता है। अगर इसमें अभी मैं आपको बता दूं इसमें एक आपका क्वेश्चन आएगा कि सपोज आप MSME में हो, छोटी सी कंपनी है और जो आपको पेमेंट देना है जिसका
जिसने पेमेंट डिले किया है या नहीं दे रहा है, वो बड़ा कंपनी है, उसका तो एक लीगल डिपार्टमेंट ही होता है, उनके साथ तीन चार बड़े बड़े वकील ही होते हैं जो कि उनके लिए लड़ते रहते हैं, तो वो हायर कोर्ट में भी जा सकते हैं, अपर कोर्ट में जा सकते हैं। तो अपर कोर्ट जाने से पहले जितना पेंडिंग अमाउंट है उसका 80% का वहाँ पे डीटी पहले जमा करना पड़ेगा, तब जाके उनका केस वहाँ पे एक्सेप्ट किया जाएगा, रजिस्टर किया जाएगा, ये प्रोविजन है। नमन जी एक कुछ आ रहा है, एनोटेशन रिक्वेस्ट, ये क्या चीज है? कैंसिल, यू कैन जस्ट मेक इट कैंसिल, डिक्लाइन। यप, ओके। या तो ये डिले पेमेंट एक्ट जो है, जो पॉलिसी बनाया हुआ है, इसमें ये प्रोविजन है कि आपको इसमें से कोई डरने का जरूरत नहीं है। हमारे पास बहुत सारे जो आते हैं बताते हैं कि सर हम इसे कंप्लेन अगर लॉन्च करेंगे तो हमारे साथ उनका डेली का बिजनेस है, वो फिर ऑर्डर नहीं देंगे। तो भाई साहब वहाँ पे भी तो आपका पैसा फंसा हुआ है, वहाँ पे भी बिजनेस कहाँ चल रहा है? अगर वो ऑर्डर नहीं देंगे, ऑर्डर फिर आगे का बिजनेस खत्म हो जाएगा, तो अभी पैसा भी कहाँ दे रहे हैं? तो कहीं ना कहीं तो आपको कंप्लेन तो रेज करना पड़ेगा। अगर कहीं पे भी आप बताओगे नहीं और हमारे नज़र में नहीं लाओगे तो फिर हम इसमें कैसे हेल्प करेंगे? तो इसलिए आपको ये चीज का ये बेनिफिट है, ये प्रोविजन है, भारत सरकार दे रही है, इसको आपको यूज करना चाहिए। हाँ जी सर, ये डोमेस्टिक पेमेंट हो गया, अभी इंटरनेशनल पेमेंट किसी का अगर ड्यू है काफी टाइम से, तो उसके लिए क्या हेल्प हो सकती है सर आपकी तरफ से? सर इंटरनेशनल पेमेंट में शायद वो इसमें डीजीएफटी का शायद रोल आता है, मेरे को सर इसके बारे में एग्जैक्टली ज्यादा पता नहीं है, तो फिर भी मैं इसके बारे में एक नोट डाउन कर लेता हूँ, क्योंकि शायद इंटरनेशनल पेमेंट के लिए नमन जी यू कैन आल्सो राइट इट टू काउंसिल, वी विल हेल्प यू आउट इन दैट केस, इफ यू आर फेसिंग एनी इश्यू प्लीज कांटेक्ट अस। ओके, शेयर मी योर डिटेल्स, वी कैन। फिर भी मैं ये पॉइंट को नोट डाउन कर लेता हूँ। Yes, sir. I request all the participants to put your questions in the chat box so that we can maintain the flow of the presentation. So okay, we can take up, take all the questions and answer at the end. I request all the participants to put your questions in the chat box. Thank you so much. Then continue. हाँ, दिस इज डिले पेमेंट मॉनिटरिंग सिस्टम जो है, हमारा डैशबोर्ड है, इसमें आप पूरा देख पाएंगे कि कितना केस फाइल हुआ, कितना अमाउंट पेबल, मतलब ये सारे चीज डाटा इसमें मॉनिटरिंग होता है एट द लेवल ऑफ सेक्रेटरी। अभी आते हैं एक जो बहुत पुराना स्कीम है और बहुत पॉपुलर है, आप सबको इसके बारे में पता भी होगा, जो कि CLCSS क्रेडिट लिंक कैपिटल सब्सिडी स्कीम। अगर आप अपना बिजनेस का एक्सपेंशन करना चाहते हैं या कुछ उसमें कुछ मशीन परचेज करना चाहते हैं या किए हुए हैं, तो उसका लिए भी हमारे इसमें प्रोविजन है कि 15 लाख तक आपका सब्सिडी मिलेगा जनरल कैटेगरी के लिए, और 25 लाख का सब्सिडी, अब तो 25 लाख तक सब्सिडी मिलेगा SC ST इंटरप्राइज के लिए। तो इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो ये है कि भाई इसमें एक तो दो कैटेगरी है, एक जो CLCSS जो कि सबके लिए है, और एक SC SCLCSS मतलब स्पेशली फॉर SC ST एंटरप्राइज के लिए। दी मैक्सिमम एलिजिबल लोन अंडर द स्कीम इज 1 crore फॉर कैपिटल इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी। तो उसमें आपको सब्सिडी क्या मिलेगा, 25% अप टू 25 लाख फॉर SC ST और 15% अप टू 15 लाख फॉर जनरल कैटेगरी। और एक बहुत पॉपुलर स्कीम है, और इसका मैं बताऊं गुजरात में बहुत सारे मिनी क्लस्टर ये स्कीम का बेनिफिट ले चुके हैं, और मेरे ख्याल से प्लास्टिक सेक्टर में शायद है या नहीं है, लेकिन ऑल ओवर गुजरात पूरा फैला हुआ है ये स्कीम का बेनिफिट लेते हुए, लीन मैन्युफैक्चरिंग कॉम्पिटिटिव स्कीम। इसमें क्या होता है कि लीन जो टेक लीन मैन्युफैक्चरिंग का ये एक टेक्निक है जो कि
बाहर से ये कंसेप्ट आया है, जैसे कि आपका हाईवे सिस्टम, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग एसओपी, जस्ट इन टाइम, कैनवैन, ये सारे जो सिस्टम है जो कि आपका मेन, इसका जो मोटो है कि आपका वेस्ट रिडक्शन है, प्रोडक्टिविटी कैसे इंक्रीज होगा, आपका इनोवेटिव प्रैक्टिस कैसे बढ़ेगा, और गुड मैनेजमेंट सिस्टम कैसे आपका इम्प्लीमेंट होगा, और एक कल्चर, कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट का एक जो कल्चर कैसे इस्टेब्लिश होगा आपका एग्जिस्टिंग लेआउट में, एग्जिस्टिंग सिस्टम में। तो ये एक इसका में एक 8 सिमिलर यूनिट का, सिमिलर प्लांट का एक क्लस्टर बनाया जाता है, मिनी क्लस्टर बनाया जाता है, और ये स्कीम ऑपरेट करता है 1.5 ईयर्स, मतलब 1.5 साल तक ये स्कीम ऑपरेट करता है 5 फेज में। इसमें होता है कि अप टू आपका, जैसे कि इसमें जो एक क्लस्टर हुआ उनका जो आपका कंट्रीब्यूशन रहेगा 20%, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंट्रीब्यूशन रहेगा 80%। सपोज माने कि मैक्सिमम प्रोजेक्ट कॉस्ट आ गया इसका 36 लाख तक इसका प्रोजेक्ट कॉस्ट जाएगा, उसमें से 29 लाख गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रहेगा और 7 लाख रहेगा जो एमएसएमई जो क्लस्टर बना जाएगा। इसमें पहले टेंडरिंग होगा, जो आपका टेक्निकल टेंडर और फाइनेंशियल टेंडर होगा, उसमें जो लीन एजेंट है, लीन कंसल्टेंसी है, वो पार्टिसिपेट करेंगे, और उसमें से जो टेंडर में बीड करेगा, जो टेंडर में विन करेगा उसको टेंडरिंग दिया जाएगा। और इसका जो नोडल एजेंसी है, दो सेक्टर है, जैसे कि नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल NPC या क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया, इन लोग के नोडल एजेंटशिप में इनका इसमें ये स्कीम रन करता है। तो ये काफ़ी अच्छा, इसमें पहले ये होता है कि बहुत सारे कंपनी जो, क्योंकि कोई भी हमारा एग्जिस्टिंग सिस्टम में, एग्जिस्टिंग लेआउट में, एग्जिस्टिंग डिजाइन में, हम भी कुछ भी छेड़छाड़ करने के लिए हम पहले रेडी नहीं होते हैं, लेकिन जब धीरे धीरे हमको, जब जैसे कि हमारा वेस्ट रिडक्ट मतलब रिड्यूस हो गया, हमारा जितना वेस्ट होता था उसका रिड्यूस हो गया, यील्ड हमारा बढ़ गया, हमारा सेफ्टी जो एनवायरनमेंट है उसका सेफ्टीनेस उसमें बढ़ गया, हमारा इन्वेंट्री कम हो गया, ये सारी चीज़ जब होने लगता है, जब हमको प्रॉफिट उसमें मॉनिटरी दिखने लगता है, तब हम इसको, इसका ओरिजिनल टेस्ट हमको समझ में आता है, फिर हम ये कल्चर को सस्टेन करने के लिए हम इसको फिर काम आगे करने लगते हैं। तो ये बहुत अच्छा स्कीम है, जो कि अभी कुछ समय के लिए ये पास किया हुआ है, और ये री इनोवेट होके ये स्कीम फिर से आ रहा है, लीन मैन्युफैक्चरिंग कॉम्पिटेटिव स्कीम। ये स्कीम है क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये भी काफी पुराना और बहुत पॉपुलर स्कीम है। ये उसमें हम बात कर रहे थे लीन का, जो कि हमारा छोटे छोटे क्लस्टर बनेगा 6-8 यूनिट का, लेकिन ये एक बड़ा क्लस्टर बनेगा, जो कि हम चाहते हैं कि आपका प्लास्टिक मैन्युफैक्चर जो है, जहाँ पे प्लांट है, वो एक मिलके एक क्लस्टर बनाए। तो एक होता है कि जैसे मैं आज सुबह ही नमन जी से बात डिस्कस कर रहा था कि हो सकता है कि भाई जो प्लास्टिक में जो आइटम बना रहे हैं उनका कुछ टेस्टिंग का जरूरत होता होगा, या कहीं पे कुछ उनका कुछ भी मशीनरी जो कि बहुत कॉस्टली मशीनरी है, जो कि छोटे छोटे MSME उसको अफोर्ड नहीं कर सकते, या टेस्टिंग के लिए यहाँ पे कुछ फैसिलिटी नहीं है, तो वो कहीं बाहर साइड बॉम्बे में कहीं पे भेजते होंगे। तो यहाँ पे अगर उनके बीच में ही एक कॉमन फैसिलिटी सेंटर बन जाएगा, और वहाँ पे ही टेस्टिंग होगा, वहाँ पे ही जॉब वर्क होगा, तो कितना अच्छा चीज बन जाएगा। एक जो बोलते हैं कि क्लब हाउस में सबका उसमें कंट्रीब्यूशन रहेगा, वहाँ पे सारे चीज फैसिलिटी रहेगा, आप आओ यूज करो और उसको फिर आप उसमें फैसिलिटी हो जाए, तो उसका सारे चीज उसका कंट्रोल भी आपका रिप्रेजेंटेटिव आपके आप लोग के हाथ में रहेगा, और उसका ऐसा नहीं कि फ्री में तो कुछ भी चीज अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि फ्री का चीज का कोई वैल्यू नहीं होता है, इसलिए उसका चार्जेस भी रहेगा, वो चार्जेस आप लोग ही डिसाइड करोगे, आप ही उसको मेंटेन करोगे, कैसे उसका रेवेन्यू कलेक्शन होगा, कैसे उसका मेंटेनेंस होगा। तो ये जो स्कीम है MSE CDP माइक्रो स्मॉल एंटरप्राइज क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम,
इसमें इसमें क्या क्या ऑब्जेक्टिव है कि टू सपोर्ट द सस्टेनेबल एंड ग्रोथ ऑफ एमएसईज बाय एड्रेसिंग कॉमन इश्यूज सच एज इंप्रूवमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी स्किल्स एंड क्वालिटी। अगर आपको कोई स्किल्ड वर्कर का स्किल्ड प्रोफेशनल का जरूरत है वो भी वहाँ पे आप ट्रेनिंग का कुछ ट्रेनिंग सेंटर खोल सकते हो, कुछ जो भी आपको रिक्वायरमेंट है मास में। ऐसे नहीं कि उसमें पर्सनल कोई पर्टिकुलर एक दो कंपनी का इंटरेस्ट नहीं रहेगा, जो मास में सबको मेजर जिसका जरूरत है वो सब चीज उसमें आएगा। मार्केट एक्सेस टू कैपिटल एटसेट्रा टू बिल्ड कैपेसिटी ऑफ एमएसईज फॉर कॉमन सपोर्टिव एक्शन थ्रो फॉर्मेशन ऑफ सेल्फ हेल्प ग्रुप कंसोर्टिया अपग्रेडेशन ऑफ एसोसिएशन। फिर उसमें क्या है टू सेटअप कॉमन फैसिलिटी सेंटर फॉर टेस्टिंग ट्रेनिंग सेंटर रॉ मटेरियल रिपोर्ट एफ्लुएंट ट्रीटमेंट कॉम्प्लीमेंटिंग प्रोडक्शन प्रोसेस एटसेट्रा। तो ये रहा ऑब्जेक्टिव। इसमें हमको ये जो इसका क्या क्या बेनिफिट मिलता है, जैसे कि आप सीएफसी एक बनाएंगे, क्रिएशन ऑफ एक एसेट लाइक टेस्टिंग फैसिलिटी डिजाइन सेंटर प्रोडक्शन सेंटर एफ्लुएंट ट्रीटमेंट, ये एक सीएफसी में कॉमन फैसिलिटी सेंटर में ये सारी चीज इंफ्रास्ट्रक्चर हो सकता है। तो पहले इसका जो स्टेजेस है डायग्नोस्टिक स्टडी रिपोर्ट पहले बनेगा, फिर सॉफ्ट इंटरवेंशन, फिर हार्ड इंटरवेंशन जिसको सीएफसी का एक एस्टेब्लिशमेंट होगा, फिर डीपीआर, ये सारे उसका स्टेजेस है। तो इसके लिए क्या असिस्टेंट मिलता है गवर्नमेंट इंडिया की तरफ से कॉमन फैसिलिटी सेंटर बनाने के लिए, सेटिंग ऑफ सीएफसी मैक्सिमम एलिजिबल प्रोजेक्ट कॉस्ट ऑफ 20 करोड़ विथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कंट्रीब्यूशन ऑफ 70%, 90% फॉर स्पेशल कैटेगरी स्टेट, जो कि यहाँ पे तो स्पेशल कैटेगरी गुजरात तो है नहीं, लेकिन अगर 50% उसमें वुमेन एंटरप्रेनर है तो वो 90% कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मिलेगा, नहीं तो जनरल केस में 70%, क्योंकि उसमें कंट्रीब्यूशन क्लस्टर का भी रहेगा और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी रहेगा। और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए मिनिमम एलिजिबल प्रोजेक्ट कॉस्ट ऑफ 15 करोड़ विथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कंट्रीब्यूशन ऑफ 60%, जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, मतलब 20% और 15%, 35%, 35 करोड़ का उसमें आपको बेनिफिट मिलेगा, जो कि उसमें जो कंट्रीब्यूशन है ना वो डिवाइड होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और क्लस्टर का। ये हम आते हैं जो कि आज का जो प्रोग्राम कर रहे हैं प्लेक्स काउंसिल, इसमें बहुत सारे जो एक्चुअल है तो प्लास्टिक एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, एक्सपोर्ट को बढ़ावा बूस्ट करने के लिए प्रमोशन काउंसिल है। तो मैं आशा करता हूँ कि बहुत सारे जो यहाँ पे पब्लिक मौजूद है वो एक्सपोर्ट भी कर रहे होंगे, तो ये सारी चीज उसमें एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो इसके ये सारे चीज जो हम अभी स्कीम के बारे में बात करेंगे ये थोड़ा उसको बूस्ट करेगा। मतलब कैसे, जैसे कि प्रोक्योरमेंट एंड मार्केटिंग सपोर्ट स्कीम हमारा एक स्कीम है जिसमें बहुत सारे छोटी छोटी विंग्स है। एक है कि रीजनल और डोमेस्टिक ट्रेड फेयर में अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो उसके लिए भी प्रोविजन है, असिस्टेंट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, मिनिस्टर ऑफ एमएसएमई, रीइंबर्समेंट ऑफ स्टॉल रेंट अप टू 80% और एक्चुअल व्हिच एवर इज लोअर टू जनरल कैटेगरी और 100% टू एससीएसटी कैटेगरी। अगर आपका ए क्लास सिटी है तो 1.25, बी क्लास है तो 0.75 और अदर सिटी के लिए 0.55। और एक एमएससी ये दो बार ये स्कीम का बेनिफिट ले सकता है ये पर्टिकुलर 5A के अंडर में, और अप्रूवल विल बी प्रोवाइडेड टू ए ग्रुप ऑफ 10 और मोर एमएससी इन एन इवेंट, मतलब 10 एमएससी का एक ग्रुप होना चाहिए। तो हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि ये इस टाइप का अगर कोई इवेंट में आप लोग पार्टिसिपेट करते हैं, डोमेस्टिक ट्रेड फेयर में, एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट करते हैं, स्टॉल लगाते हैं, तो एसोसिएशन की तरफ से थ्रो से अप्लाई करके, तो उसमें 10-15 जो भी रहेंगे तो उनको सारे सब्सिडी मिलेगा। और कंटीजेंसी एक्सपेंडिचर का भी है अप टू 25,000 फॉर ऑल कैटेगरी। फिर ये ऑर्गेनाइज करने के लिए जो ट्रेड फेयर या एग्जीबिशन ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं ऑर्गेनाइजर है उनके लिए भी ये प्रोविजन है 15-25 लाख टू ऑर्गेनाइजर, तो उसके लिए भी स्टॉल रेंट और कंटीजेंसी ये सब का ये है, जो कि स्पेस रेंट सब्सिडी भी वो आता है, जो कि ये जो 5B है ये एक्चुअली ऑर्गेनाइजर के लिए जो एग्जीबिशन या ट्रेड फेयर ऑर्गेनाइज करते हैं तो उनको एमएसएमई की मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की तरफ से असिस्टेंट।
और ये 5C असिस्टेंट फॉर स्पेशल पैकेजिंग टेक्नोलॉजी, हमारा मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के साथ दो नोडल एजेंसी जो कि एनपैनल्ड है, एक नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन अहमदाबाद और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पैकेजिंग का यहाँ पे भी एक ऑफिस ब्रांच मतलब खुला हुआ है। तो ये दोनों हमारे नोडल एजेंसी है जो कि पैकेजिंग के ऊपर, पैकेजिंग टेक्नोलॉजी के ऊपर सारे आपका प्रोजेक्ट लेते हैं, उसके ऊपर काम करते हैं, डिजाइन करते हैं और ग्रीन पैकेजिंग टेक्नोलॉजी को भी फॉलो करते हैं। तो इसमें क्या बेनिफिट मिलेगा अवेल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, 80% ऑफ टोटल कॉस्ट पेड टू एनपैनल एजेंसी या कंसल्टेंसी टू जनरल एंड 100% टू एस सी एस टी अप टू 1.5 लाख का तक आपको सैंक्शन मिलेगा स्पेशल पैकेजिंग टेक्नोलॉजी के। उसमें जो टोटल जितना खर्चा हुआ होगा, जितना एक्सपेंडिचर हुआ होगा, उसका 80% अप टू 1.5 लाख और एस सी एस टी वुमेन के लिए 100% अप टू 1.5 लाख। और मार्केट हार्ट डेवलपमेंट करने के लिए उसके लिए भी असिस्टेंट है, 1.5 करोड़ का है, कंस्ट्रक्शन भी मार्केट हार्ट है और 50% पार्टिसिपेशन एमएससी, वो मार्केट हार्ट जो होता है सिटी में वो डेवलपमेंट करने के लिए एक प्रोविजन है। हेंडर डेवलपमेंट प्रोग्राम जो पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी का अवेयरनेस करने के लिए हम हेंडर डेवलपमेंट प्रोग्राम करते थे 2019 तक, क्योंकि लास्ट ईयर तो फिजिकल मीट तो पॉसिबल नहीं हो पाया और इस साल भी तो ऐसे ही है। तो उसमें क्या करते हैं कि कोई भी पीएसयू को, जैसे आप गुजरात प्लास्टिक मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन हो गया या सौराष्ट्र प्लास्टिक मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन हो गया, तो उनको अगर ऐसे कुछ रिकरण होता है कि भाई आप है ना कोई एक पीएसयू को बुला, आप जिसको बोलोगे, क्योंकि हम तो किसी को भी बुला सकते हैं प्लेटफॉर्म में, आप ONGC बोलो, गेल बोलो, ऑयल इंडिया बोलो, जो भी है। तो उनका जो मार्केटिंग डिवीजन के जो सीनियर ऑफिसर वहाँ पे आएंगे, आप लोग वहाँ पे आओगे, तो दोनों को हम वहाँ पे एक मंच में एक ही जगह पे हम मिलाएंगे। तो वो बताएंगे कि भाई हम ये चीज़ मंगाते हैं, ये चीज़ हमारा रिक्वायरमेंट होता है, हम ये चीज़ इंपोर्ट करते हैं, ये चीज़ हमको मिलता नहीं है। कभी कभी क्या होता है कि हम उनका जो गोडाउन है, जो उसमें प्रोक्योरमेंट जो यहाँ पे करते हैं, जहाँ पे सामान रखते हैं, वहाँ पे भी विजिट कराने के लिए हम बहुत बार भी ले चुके हैं। तो वहाँ पे क्या होता है कि कोई चीज़ डिस्प्ले में देखने से ज़्यादा पता चलता है कि भाई ये चीज़ तो मैं बना सकता हूँ, या ये चीज़ मैं बना रहा हूँ, या ये चीज़ तो मेरा मेरा वो फ्रेंड बना रहा है। तो इस टाइप का चीज़ उसमें इंट्रैक्शन होता है, उसमें आपका विजिटिंग कार्ड का या आपका ब्रोशर का एक्सचेंज हुआ, तो इसमें बहुत सारा चीज़ उसमें बेनिफिट होता है। और आपको एक मार्केट का उसमें आपको ओपन होता है। हमने 3-4 साल के अंदर आपका जो गेल हो गया, ONGC हो गया, आपका वहाँ पे सूरत में NTPC, वहाँ पे उनके कैंपस के अंदर हमने विजिट कराने का भी हमने प्रोविजन रखा था। तो हमने वहाँ पे पूरा डेलीगेट को 50-60 जो एसोसिएशन का जो मेंबर गए थे, सारे एंटरप्रेन्योर है, सारे मैन्युफैक्चरर है, तो वहाँ पे हम लोगों ने वहाँ पे उनके कैंपस के अंदर ही हमने ये प्रोग्राम रखाया था। तो ये काफ़ी फ्रूटफुल होता है। एक रूम में जो PPT प्रेजेंटेशन होता है उसको देखने, उसको सुनने और उसके बाद उनका साइट विजिट करना, वो एक अलग चीज़ होता है। तो ये चीज़ अभी भी हो सकता है, अभी भी, क्योंकि भले फिजिकली हम मीट नहीं कर पाएंगे, लेकिन वर्चुअली तो हर चीज़ अभी हो पाएगा। तो अगर इस टाइप का कहीं पे भी आपको रिक्वायरमेंट है, आपका एसोसिएशन का, आपका मेंबर का रिक्वायरमेंट है, तो हमको करेस्पोंडेंस करिए, तो हम उसके बारे में फिर बिल्कुल उसके आगे बढ़ेंगे और हम PSU को आपके साथ, आपके सामने लेने आने की कोशिश करेंगे। फिर और एक पॉइंट है, जैसे नेशनल इंटरनेशनल सेमिनार वर्कशॉप है, ये भी अगर आप हम एनीवेयर इन इंडिया अप टू 5 लाख जो कि अप टू 2.5 लाख फॉर इन्वाइटिंग फॉरेन स्पीकर है, अगर कुछ वर्कशॉप अगर हम करना चाहते हैं तो इस टाइप का हमको सैंक्शन का प्रोविजन है। एक्चुअली हम लोग के लिए जो कि हम वर्कशॉप करते हैं या सेमिनार अरेंज करते हैं, तो हम फॉरेन स्पीकर को बुलाया है या कोई एक्सपर्ट को बुलाया है, तो
उनका जो फीस फीस वगैरह होता है उसके बारे में। और ये अवेयरनेस प्रोग्राम, अवेयरनेस प्रोग्राम जो करते हैं डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर, ई मार्केटिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर जो करते हैं उसका। फिर इंटरनेशनल कोऑपरेशन स्कीम, ये एक इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जैसे कि विजिट ऑफ एमएसएमई डेलीगेशन टू अदर कंट्रीज इन इंटरनेशनल एग्जीबिशन और ट्रेड फेयर कॉन्फ्रेंस और सुमेट्स और व्हाट्सएप एटसेट्रा, अगर आपको कहीं पे डेलीगेशन जा रहे हैं तो उसके लिए भी हमें इंटरनेशनल कोऑपरेशन स्कीम में प्रोविजन है उसका सैंक्शन का। डेलीगेशन ऑफ 10 और मोर इंडियन एम्बेसीज आप जा सकते हो, वन ऑफिस बियरर को भी आप लेके जा सकते हो साथ में। तो उसमें क्या मिलेगा कि मैक्सिमम 1 लाख इकोनॉमी एयरफेयर फॉर 1 MSME यूनिट और ऑफिस बियरर के लिए $150 फॉर 3 डेज टू फॉर द डेलीगेशन जो ऑफिस बियरर जाएगा। और बायर सेलर मीट अगर इंटरनेशनल ट्रेड फेयर एग्जीबिशन में अगर कर रहे हैं तो उसके लिए भी जो स्टॉल रेंट है उसको 1.25 लाख टू एमएसएमई व्हिच ऑक्युपाइज द स्टॉल। ऑफिस बियरर के लिए भी उसमें ऑफिस बियरर विल नॉट बी एलिजिबल फॉर स्टॉल रेंट रीइंबर्समेंट। फिर उसके बाद 100% एयरफेयर बाई इकोनॉमी क्लास अप टू 1 लाख टू ईच एमएसएमई एंड ऑफिस बियरर। फिर उसके बाद जो गुड ट्रांसफरेशन चार्जेस है ईच एमएसएमई उसके लिए भी ये प्रोविजन है। और ये सारे स्कीम तो हम इसमें बस जिस्ट में थोड़ा सा निकाल के रखे हैं, लेकिन ये स्कीम के बारे में पूरा डिटेल में जाने के लिए आप हमारा जो वेबसाइट है उसको विजिट करिएगा dcmsme.gov.in। dcmsme.gov.in उसमें ये सारे स्कीम में क्लिक करेंगे तो सारे स्कीम के बारे में पूरा PDF फाइल में आ जाएगा। तो उसमें पूरा सारी चीज़ आप खोल सकते हैं, सारी चीज़ आप उसमें रिफर कर सकते हैं। ये इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस वर्कशॉप सेमिनार अगर रिलेटेड है तो फिर ये इसका जो सैंक्शन है ये प्रोविजन है। अभी और एक स्कीम के बारे में मैं बताना चाहूंगा, बिजनेस इनक्यूबेटर। ये एक्चुअली अभी कुछ टाइम से या कुछ महीनों से इसके ऊपर बहुत जोर दिया जा रहा है कि इनोवेशन हमारे इंडिया में बहुत कम हो रहा है। इनोवेशन हमारे इंडिया इतना बड़ा पॉपुलेशन वाला कंट्री है तो इनोवेशन यहाँ पे ज़्यादा होना चाहिए, ज़्यादा आइडिया आना चाहिए, तो जाके हम कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट में भी हम बूस्ट कर पाएंगे और हम इकोनॉमी में भी हम बूस्ट कर पाएंगे। क्योंकि जो रेगुलर चीज़ होता है, अभी कोई अगर नया चीज़ हम नहीं करेंगे, नया चीज़ अगर हम मार्केट में नहीं लाएंगे तो हम एक्सपोर्ट में कैसे आगे बढ़ेंगे? एक्सपोर्ट तो कैसे होगा? जैसे कि ये इंटरनेशनल मार्केट में उसका डिमांड होगा, और इंटरनेशनल मार्केट में एक चीज़ का डिमांड कैसे होगा? जब कुछ नया चीज़ आएगा, नया एक प्रूफ चीज़ आएगा, नया प्रूफ कंसेप्ट आएगा, तब जाके ये इंटरनेशनल मार्केट में उसका डिमांड आएगा और ये उसके चलते हमारा एक्सपोर्ट भी हो पाएगा। तो ये बिजनेस इनक्यूबेटर उसके रिलेटेड ही एक स्कीम है, उसमें 3 विंग्स है। एक है सेट, हाँ जी, कोई कुछ बोल रहे हैं और कोई काम ही नहीं है। आई रिक्वेस्ट ऑल पार्टिसिपेंट्स टू कीप देयर माइक ऑन म्यूट so then there is no disturbance during the program. Okay. मैं आपको बताना चाहूंगा कि बिजनेस इनक्यूबेशन जो स्कीम है उसमें सब करके कैसे क्या रोल हो सकता है, उसकी क्वालिटी और उसका डिस्पैच। मनन आपके यहाँ से ही म्यूट कर दो ना सब। हाँ मनन जी, आप मोस्ट इम्पोर्टेंट काम अपना यही है। हु इज ऑर्गेनाइजेशन? एस देवी और समीर। ओके,
सॉरी सर प्लीज स्टार्ट ओके यस यस बिजनेस इनक्यूबेटर जैसे मैंने बताया था इनक्यूबेशन ऑफ न्यू आइडिया जी इसका ये स्कीम का कंसेप्ट है और इसमें हम लोगों ने रखा है इसमें तीन सेगमेंट जो कि ग्रांट इन एड फॉर आइडियाज और सेकंड है ग्रांट इन एड फॉर कैपिटल सपोर्ट टू पोस्ट इंस्टीट्यूट और ग्रांट इन एड फॉर सीड कैपिटल। इसमें फर्स्ट सेगमेंट के बारे में बात करेंगे। अगर कोई उसमें कोई में कोई भी आता है जिसमें कोई एमएसएमई सेक्टर कोई का जरूरत नहीं है कोई मतलब कोई भी उसमें स्टूडेंट भी आ सकता है कोई जनरल पब्लिक कोई भी आ सकता है अगर कोई उसमें एक इनोवेटिव आइडिया लेके आया और उसका वो सबमिट किया ऑनलाइन उसका प्रोसीजर होता है ऑनलाइन सबमिशन होता है और उसका आइडिया अप्रूव होता है जो हमारा स्क्रूटनाइजेशन कमिटी के द्वारा तो उसको 15 लाख मिलेगा सैंक्शन जो कि अपना आइडिया को डेवलप और नर्चर करने के लिए होता है। क्या है कि अभी आइडिया तो आ गया और उसको उसके ऊपर R&D करने के लिए उसको फंड चाहिए तो फंड के लिए मिनिस्टर ऑफ MSME का ये प्रोविजन है उसको 15 लाख का सैंक्शन मिलेगा। सैंक्शन मतलब इसके कोई रिटर्न का कोई प्रोविजन नहीं मतलब उसको रिटर्न नहीं करना अगर पास हुआ तो वो आगे बढ़ेगा अगर फेल हुआ तो कोई इशू नहीं है वो पैसा उसको सैंक्शन में दिया जाएगा 15 लाख। सेकेंड सेगमेंट हो गया कि कैपिटल सपोर्ट टू पोस्ट इंस्टीट्यूट। पोस्ट इंस्टीट्यूट मतलब एक इनोवेशन सेंटर जहाँ पे सारे डेवलपमेंट रहे सारे इंफ्रास्ट्रक्चर रहेगा सारे फैसिलिटी रहेगा वहाँ पे लाइब्रेरी इलेक्ट्रिक तो आपका मशीन टेस्टिंग लैब वगैरह जो भी रिक्वायरमेंट है वहाँ पे सारी चीज़ रहेगा। वहाँ पे इनक्यूबेटिव जो इनोवेटर जो अपना R&D करना चाहेंगे चाहते हैं वो वहाँ पे आएंगे और वहाँ पे उनका फैसिलिटी यूज करके वो R&D करेंगे तो वो होस्ट इंस्टीट्यूट उनको ग्रांट मिलता है अप टू 1 करोड़। और थर्ड हो गया कि ग्रांट इन एड फॉर सीड कैपिटल। अभी जो इनक्यूबेटर अपना इनक्यूबेशन अपना आइडिया को अपना आइडिया को अप्रूव करा चुके हैं और उसको कमर्शलाइजेशन करना चाहते हैं तो एक आइडिया को 20 लाख के हिसाब से सैंक्शन मिलेगा जो कि आप कमर्शलाइजेशन कर सकते हो और अपना आइडिया को बेस बना के आप मार्केट में उतर सकते हो। तो ये तीन सेगमेंट है और आपको मैं बताऊं इस लास्ट ईयर 2020-21 में करीबन 12 होस्ट इंस्टीट्यूट को गुजरात का जो कि इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिल गया है। तो आपका सूरत में है मेहसाणा में है फिर आपका आनंद में है अहमदाबाद में है ऐसे करके 12 पोस्ट इंस्टीट्यूट यहाँ पे अप्रूवल हुआ है जो कि इस कमिंग ईयर में फुल फेज में रन करेंगे इनोवेट एज ए इनोवेशन सेंटर। फिर ये डिजाइन क्लिनिक स्कीम है जो कि डिजाइन का एक्सपर्टाइज इसमें इन्वॉल्वमेंट रहता है जो कि हमारा होस्ट हमारा जो नोडल एजेंसी है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन और IISc बेंगलोर। इसमें क्या होता है कि अगर आपका कुछ डिजाइन में आपको कुछ चाहिए जैसे कि आपका प्रोडक्ट डिजाइन हो गया आपका लेआउट डिजाइन हो गया आपका फाइनेंशियल डिजाइन हो गया या आपका पैकेजिंग डिजाइन हो गया इसमें बहुत सारे डिजाइन होता है कि जो कि आप मार्केट में जब बेचते हैं या एक्सपोर्ट करते हैं उसमें बहुत सारे डिजाइन का जरूरत होता है। अभी डिफरेंट कंट्री के लिए भी डिफरेंट आपका पैकेजिंग का डिजाइन चाहिए डिजाइन नॉर्म होता है पैकेजिंग नॉर्म होता है तो ये सारे चीज के लिए अगर आपको इस फील्ड में अगर कुछ रिक्वायरमेंट है तो उसी ऊपर भी हमारे मिनिस्टर ऑफ MSME का असिस्टेंट है। देयर इज अ प्रोविजन ऑफ फाइनेंशियल असिस्टेंट अप टू 15 लाख। इसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का 75% रहेगा और जो यूनिट का 25% कंट्रीब्यूशन रहेगा अप टू 3 माइक्रो यूनिट्स एंड 25 लाख अप टू लास्ट 3 माइक्रो यूनिट्स और इस ईयर तो लेजर हमारे के बढ़ाओ तो SNG लेजर और फॉर स्मॉल एंड मीडियम यूनिट्स इट इज 25 लाख फॉर इंडिविजुअल और अप टू 3 यूनिट्स और मोर देन 3 यूनिट्स। इसमें माइक्रो स्मॉल और मीडियम है तीनों सेक्टर तीनों क्लास का सेक्टर जो यूनिट है ये सारी चीज इसमें कवर है डिजाइन क्लिनिक स्कीम। और ये आपको मैं जितने सारे स्कीम बताया सारे स्कीम का जो एप्लीकेशन प्रोसेस है सारे चीज ऑनलाइन है कोई भी चीज ऑफलाइन नहीं है। आपको माई जैसे मैं आपको एट द एंड ऑफ द मेरा प्रेजेंटेशन में आपको बताऊंगा कैसे
ये आपको कहाँ पे जाके अप्लाई करना होता है ऑनलाइन सारे स्कीम का। ये एक स्कीम है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट IPR, जो कि आप पेटेंट फाइल करते हैं डोमेस्टिक पेटेंट, फॉरेन पेटेंट या ज्योग्राफिकल इंडिकेशन रजिस्ट्रेशन, फिर ट्रेडमार्क, ये सारे चीज़ जो आप फाइल करते हैं आपका जो उसमें एक्सपेंडिचर होता है उसके ऊपर भी ये सब्सिडी है। डोमेस्टिक पेटेंट के लिए 1 लाख, फॉरेन पेटेंट के लिए 5 लाख और ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के 2.2 लाख, ट्रेडमार्क आपका फाइल के लिए 0.1 लाख। तो इसमें ये आपको सब्सिडी मिलता है। अगर आपका ट्रेडमार्क का कोई आपने फाइल किया है और आपको ट्रेडमार्क का मिल गया है तो आप उसको ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं सब्सिडी के लिए। अगर आप हम तो आपसे ज़्यादा आग्रह करेंगे कि भाई आप पेटेंट जो भी आपका जो थॉट है, जो भी आपका प्रोसीजर है, जो आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो उसको ऊपर ज़रूर पेटेंट फाइल करिए, क्योंकि हम पेटेंट के मामले में इंडिया बहुत ही पीछे है। उसका अगर आप डाटा लेने चाहेंगे तो चाइना से तो हम काफ़ी पीछे हैं। पेटेंट हम यहाँ पे करते नहीं है, आइडिया बहुत है लेकिन हम उसको फाइल नहीं करते हैं। पेटेंट हम उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम एक तो हमारे पास अवेयरनेस की कमी है। हम तो सोचते हैं भाई पेटेंट अगर कुछ हमारे थिंकिंग आता है तो हम सोचते हैं यार ये तो कौन सा पेटेंट करने लायक है। पेटेंट करने लायक है पहले आप कर तो लो, उसके बाद अगर ये हो सकता है और पेटेंट सर्च का भी मतलब उसका भी प्रोविजन है। और आपको मैं बताऊं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी फैसिलेशन सेल हमारा एक ऑफिस में भी खोला हुआ है। एक तो हमारा CI के ऑफिस में एक तो पहले से ही था और यहाँ पे 2 साल लास्ट 2 ईयर से यहाँ पे खोला हुआ है। तो हमने यहाँ पे इंटेलेक्चुअल जो पेटेंट सर्चेबल सर्च करने के लिए एक अच्छा सॉफ्टवेयर हमने परचेज किया हुआ है। तो अगर आप लोग किसी को भी अगर पेटेंट सर्च करना है, पेटेंटेबिलिटी सर्च करना है तो हमारा ये सॉफ्टवेयर का आप यूज कर सकते हैं। तो ये पेटेंट का हो गया IPR और नेशनल अवार्ड का अभी हमारा एक स्कीम है जिसमें 5 कैटेगरी में नेशनल अवार्ड दिया जाता है ऑल ओवर इंडिया बेस में, जो कि विज्ञान भवन में होता है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या प्राइम मिनिस्टर जो भी इसको देते हैं। ये आउटस्टैंडिंग एंटरप्रेन्योर है, उसमें मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस में, फिर क्वालिटी प्रोडक्ट्स, फिर प्रोसेस इनोवेशन और लीन मैन्युफैक्चरिंग टेक्निक और एक्सपोर्ट, ये 5 कैटेगरी है जिसमें नेशनल अवार्ड मिलता है। ये अवार्ड में तो जो कैश प्राइज मिलता है और जो सर्टिफिकेट मिलता है वो तो ठीक है, लेकिन इसमें जो एक वो सबसे बड़ा जो बेनिफिट मिलता है, आप अपना प्रोडक्ट में, अपना कैटलॉग में, अपना ब्रोशर में, अपना विजिटिंग कार्ड में आप इसको कोट कर सकते हो कि नेशनल प्रोडक्ट अवार्ड, नेशनल अवार्ड या नेशनल अवार्ड विनर। तो इसमें एक बहुत सारा एक फर्क पड़ जाता है कि अगर आपका प्रोडक्ट में कैटलॉग में लिखा है कि नेशनल अवार्ड विनर तो उसका अलग ही एक उसका अलग ही रवैया हो जाता है, उसका अलग पहचान ही हो जाती है। तो उसमें एक एक्सपोर्ट फील्ड में भी एक अवार्ड है एक्सपोर्ट कैटेगरी में। अभी आते हैं जेड सर्टिफिकेशन स्कीम, जो कि 2014 से ये स्टार्ट हुआ है, एक्चुअली 2015 से स्टार्ट हुआ है, जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट। एक्चुअली ये स्कीम जो है ना ये ओरिजिनली इंडिया है, इंडिया से ओरिजिनेट हुआ है। हमने जितना भी स्कीम देख रहे हैं जैसे कि सी मार्किंग हो गया, ISO हो गया, ISO में 9th जो बहुत सारे उसमें कैटेगरी है, ये सारे बाहर का स्कीम है, बाहर कंट्री से आया है, लेकिन ये हमारा ओरिजिनल हमारा पूरा देसी स्कीम है जो बोलते हैं कि जो हमारा इंडिया से ओरिजिन हुआ है। और इसका थीम क्या है कि जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट, हम ऐसा प्रोडक्ट बनाए जो कि इंटरनेशनल मार्केट या ग्लोबल मार्केट से डिफेक्ट के चलते रिजेक्ट ना हो और जीरो इफेक्ट, मतलब हम सामान तो बनाएंगे, हम मैन्युफैक्चर तो करेंगे लेकिन हमारे एनवायरमेंट को कोई नेगेटिव इफेक्ट ना हो, मतलब हम सेफली एनवायरमेंट को करेंगे और हमारे एनवायरमेंट के ऊपर ऊपर उसका कोई नेगेटिव फुटप्रिंट ना हो। तो जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट, इसमें ऐसे इसका असेसमेंट प्रोसेस है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा, फिर ऑनलाइन सेल्फ असेसमेंट होगा, फिर डेस्कटॉप असेसमेंट होगा, फिर साइट असेसमेंट होगा, फिर आपको रेटिंग मिलेगा। अगर इसमें इसमें पहले 5 कैटेगरी था, 5 मॉडल था, लेकिन अभी ये स्कीम फिर से इस कमिंग ईयर में आ रहा है, इसमें ये 3 हो गया है और थोड़ा इजी कर दिया है। इसमें एक ये है हैंड होल्डिंग सिस्टम,
अगर आप एक स्टेज में है, अगर आपका सारे चीज हो गया, मॉनिटरिंग हो गया, सपोज आपका सिल्वर कैटेगरी में आया, सिल्वर कैटेगरी में आपको सर्टिफिकेट मिला, तो सिल्वर कैटेगरी में फिर आपको हैंड होल्डिंग किया जाएगा कि सिल्वर से आप गोल्ड कैसे जा सकते हो, और गोल्ड जाने के लिए भी आपको सारे असेसमेंट वो प्रोविजन दिया जाएगा। और इसका जो नोडल एजेंसी है क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया, ये सारे जो ये सारे ऑनलाइन प्रोसेस होगा, ऑनलाइन जैसे कि इसका जो जैसे स्टार्ट होगा असेसमेंट होगा, तो उनका रिप्रेजेंटेटिव आपके कंपनी में आएंगे, आपके सारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर, आपका सारे जो वर्किंग स्टाइल, सेफ्टी नॉर्म्स, आपका सारे चीज वो सब देखेंगे, और जो जेड एनेबल टैग वो साथ में लेके आएंगे, वहाँ पे वो सारी चीज रिकॉर्ड करते जाएंगे, और वहाँ से रिकॉर्ड हो गया तो उनका मेन सर्वर में ये रिकॉर्ड हो गया, मतलब तो उसमें वो डाटा में कोई मैनिपुलेट नहीं कर सकता। एक बार ये रिकॉर्ड हो गया आपके सामने, आपके टीम के सामने, मीटिंग होके, आपका प्लांट विजिट होके, आपका साइट विजिट होके, सारे चीज इसमें मॉनिटरिंग होगा और रिकॉर्ड होगा, फिर उसके बाद इसका असेसमेंट चलेगा, और फिर जो भी आपका जितना भी पॉइंट आएगा उसी हिसाब से आपको सर्टिफिकेट इश्यू होगा। और सर्टिफिकेट इश्यू होने के बाद भी आप आगे अपग्रेड होने के लिए भी आपको हैंड होल्डिंग का भी प्रोविजन दिया गया। ये उसका असेसमेंट फीस है, ऑनलाइन जो सेल्फ असेसमेंट ये तो फ्री है, और डेस्कटॉप असेसमेंट का ये 10,000 है, कंप्लीट असेसमेंट का 80,000 फॉर जेड रेटिंग फॉर एमएसएमई, फिर एडिशनल डिफेंस रेट, अगर इसमें पैरामीटर है 30 पैरामीटर है, डिफेंस के पैरामीटर जनरल के लिए 25 पैरामीटर को आपको फुलफिल करना है, और डिफेंस पैरामीटर डिफेंस का सेक्टर के लिए आपको 5 एक्स्ट्रा पैरामीटर आपको फुलफिल करना है। तो और उसमें ये तो आपका हो गया फीज हो गया, ये जो मैं आपको दिखाता हूँ ये हो गया आपका फीज हो गया, और मिनिस्टर ऑफ एमएसएमई इसमें सब्सिडी देता है 80% टू माइक्रो स्मॉल के लिए 60% और मीडियम के लिए 50%, और एडिशनल 5% सब्सिडी मिलेगा SC ST, अगर SC ST है या वोमेन एंटरप्रेनर है तो उनको लिए एडिशनल 5% सब्सिडी मिलेगा इसके साथ। अभी ये मैंने डाटा लिया है सितंबर 2020 से 20 का डाटा लिया था, काफ़ी कम है, लेकिन मतलब क्या है कि ये धीरे धीरे इसके ऊपर फोकस किया जा रहा है, और इसलिए बहुत कम भी है। गुजरात रीजन का देखिए टोटल ऑल इंडिया में 304 ही जेट सर्टिफाइड हुए हैं, इसमें गुजरात के 52 हुए हैं, जो कि पूरा टोटल का देखा जाए तो 17% है। और ये हमारे तो एड्रेस है, और आपको मैं बता दूँ हम लोग अभी यहाँ बैठते हैं आश्रम रोड पे, और हमारा नया बिल्डिंग बन रहा है और बिल्कुल फाइनल स्टेज में हो गया है। आई थिंक हम लोग अगस्त में वहाँ पे शिफ्ट हो जाएंगे। 16 साइंस सिटी रोड पे हमारा नया एमएसएमई टावर बन रहा है, तो फिर हो सकता है कि 4-5 महीने के बाद हम लोग सब वहीं पर मिलेंगे। और मैं आपको और एक चीज़ बता दूँ नमन जी, मैं जस्ट एक हमारा एक साइट खोलना चाहता हूँ, है ना? या या प्लीज गो अहेड, इट इज वेरी इम्पोर्टेंट। या इट इज विजिबल, या वी कैन सी दैट। ओके, दिस इज द साइट dcmsme.gov.in, डेवलपमेंट कमिश्नर msme.gov.in, दिस इज द मेन साइट ऑफ आवर हेडक्वार्टर। हियर वी कैन अप्लाई, हियर वी कैन सी द ऑल लिंक्स, ऑल हियर इज द स्कीम्स माई MSME। मैं जो पहले बता रहा था कि जो अभी हर चीज, हर स्कीम का बेनिफिट अगर आपको लेना है, हर चीज का अगर आपको अप्लाई करना है तो ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे जाके जो क्विक लिंक्स में है, देखेंगे माई MSME, यहाँ पे जाएंगे तो ये सारे स्कीम का इसमें खुल जाएगा, और सारे स्कीम का यहाँ पे क्लिक हियर करके लिखा है, तो यहाँ पे जाएंगे आपका ऑनलाइन पोर्टल खुल जाएगा, और वहाँ पे आप जाके ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे कोई भी स्कीम। आपका इनक्यूबेशन हो गया, समाधान हो गया, IPR हो गया, लीन हो गया, डिजाइन क्लिनिक, डाटा बैंक, पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी, ये सारी चीज़ें इसमें, और इसका ये लिंक है, मतलब इसका आइकन है।
और एक चीज बता रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पे सारे एमएसएमई समाधान है, एमएसएमई संबंध है, समाधान जो आपको मैं बता रहा था कि जो डिले पेमेंट एक्ट, डिले पेमेंट के लिए आपको अगर फाइल करना है तो यहाँ पे जाके आप कर सकते हैं। और ये एक हमारा लास्ट ईयर से 2020 में ये चैंपियंस पोर्टल एक हमारा नया एक वेब पोर्टल खुला हुआ है। ये एक्चुअली इसलिए डिजाइन किया, जब COVID-19 का सिचुएशन स्टार्ट हुआ और जब धीरे धीरे लॉकडाउन खुलने लगा, फास्ट जब खुला फिर धीरे धीरे खुलने लगा, तब क्योंकि इंडिया क्या पूरा टोटल वर्ल्ड ये पैंडेमिक सिचुएशन के लिए रेडी नहीं था, तो इसमें एमएसएमई सेक्टर बहुत ही ड्रास्टिकली उसमें प्रॉब्लम में आ गए कि वहाँ पे एक तो लेबर भाग गए, लेबर का बहुत प्रॉब्लम हो गया, फिर एक्चुअली ये COVID-19 है क्या, कैसे होता है, कैसे उसको रोका जाता है, इसके बारे में कोई अवेयरनेस नहीं था, कोई किसी को जानकारी नहीं था, क्योंकि कहीं पे भी कोई भी कंपनी अगर खोलता था वहाँ पे अगर कोई पॉजिटिव पेशेंट आ गया तो कलेक्ट्रेट उसको पूरा बंद कर देता था, वो एरिया को सीज कर देता था। इसमें बहुत सारे चीज़ उसमें एमएसएमई सेक्टर को बहुत प्रॉब्लम हुआ, तो इसको ध्यान रखते हुए हमारा ये एक वेब पोर्टल खोला गया, ओपन किया गया। इसमें स्पेशली इसका मोटो ये था कि एमएसएमई सेक्टर का जो भी प्रॉब्लम हो रहा है, जो भी ग्रीवेंस हो रहा है, यहाँ पे वो अपना सबमिट कर सके। तो ये हाई लेवल में, मतलब ये एक्चुअली जब कोई भी यहाँ पे अपना ग्रीवेंस सबमिट करेगा तो ये पहले हेडक्वार्टर में जाएगा, वहाँ से मॉनिटरिंग होगा, अगर उनका लेवल में है तो वो आंसर दिया जाएगा, नहीं तो फिर अगर फील्ड इंस्टीट्यूट का, फील्ड ऑफिस का लेवल में है तो हमारे पास फॉरवर्ड किया जाएगा। तो इसमें काफ़ी ग्रीवेंस हम लोग लास्ट ईयर सॉल्व किए हैं, एड्रेस किए हैं, तो इसमें भी बहुत सारा चीज जैसे आप इसमें देखेंगे डिले पेमेंट का यहाँ पे भी है, योर ग्रीवेंस यहाँ पे रजिस्टर योर ग्रीवेंस, और आप अगर कुछ सजेशन देना चाहते हैं मिनिस्ट्री को तो आप यहाँ पे भी दे सकते हैं, क्योंकि आपका सजेशन हमारे लिए बहुत वैल्यूबल है, क्योंकि आप लोगों का सजेशन से ही हमको पता चलता है कि एक्चुअली ग्राउंड रियलिटी। तो ये आपका ग्रीवेंस आप यहाँ पे कर सकते हैं, आपका जो भी प्रॉब्लम है, जो भी इश्यू हो रहा है। और यहाँ पे देखिए स्कीम का यहाँ पे भी बहुत वेल मैनर्ड में यहाँ पे स्कीम को रखा हुआ है, एग्जिस्टिंग स्कीम्स, न्यू स्कीम और स्कीम फॉर स्टार्टअप्स। तो ये सारे स्कीम को भी आप यहाँ पे जैसे देखिए एग्जिस्टिंग स्कीम्स, तो यहाँ पे स्कीम का नाम आ गया और उसके ऑब्जेक्टिव, की बेनिफिट्स और हाउ टू अप्लाई यहाँ क्लिक किया, मतलब बिल्कुल हैंडी कर दिया गया है कि एक अंडर वन अम्ब्रेला इसमें सारे स्कीम का इसमें है। और एक चीज जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, FAQs, ये एक्चुअली हम पहली बार एक डिजाइन किए हैं कि कोई भी एंटरप्रेन्योर, कोई भी स्टार्टअप अगर कोई भी चीज के बारे में पूछना चाहता है या जानना चाहते हैं तो एक हमने क्वेश्चनर का एक कंपाइल करके एक हमने FAQ बनाया है और इसमें डिफरेंट कैटेगरी रख दिया है, जैसे कि अगर स्टार्टअप इंडिया, तो स्टार्टअप इंडिया के बारे में जो भी क्वेश्चन है उसके अंदर आ गया और उसका आंसर है। जैसे कि इनकम टैक्स, अगर मतलब मानो कि इनकम टैक्स से रिलेटेड है तो इनकम टैक्स आ गया, GST का आ गया तो GST का आ गया। तो इस टाइप का हमने इसको डिजाइन किया है, तो ये आप लोग रिफर कर सकते हैं, ऐसे तो आप लोग काफ़ी हद तक तो आप लोग पे जानकारी होगी, फिर भी जो नया चीज़ है बताना मेरा फर्ज है, और जो नहीं जानते हैं तो उसके ये रिफर कर सकते हैं। बस इतना ही हमारे तरफ से, और आपका जो भी क्वेरी रहेगा और जो भी क्वेश्चन रहेगा वो तो अभी भी अगर मेरे लेवल है तो मैं उसको सॉल्व करने का कोशिश करूँगा, अगर मेरे को नहीं आता है तो फिर मैं आपको कोशिश करूंगा बाद में उसका रिप्लाई दिलाने का। और हमारा ऑफिस में अभी तो आज पर गाइडलाइंस अभी 50% अटेंडेंस में हम लोग आ रहे हैं, जैसे कि एक दिन छोड़ के, लेकिन जो हमारे हायर ऑफिसर है डिप्टी डायरेक्टर और जॉइंट डायरेक्टर लेवल में वो लोग डेली आ रहे हैं ऑफिस। तो कुछ भी आपका क्वेरी है, कुछ भी प्रॉब्लम है, आप ऑफिस में संपर्क कर सकते हैं, डेफिनेटली आपको हेल्प किया जाएगा। और हम लोग, हमारा ऑफिस तो इसलिए है ही, और हमको बहुत खुशी होती है क्योंकि
नमन जी, हम लोग राजकोट में जो प्रोग्राम किए थे प्लास्टिक मैन्युफैक्चर 2019 में किए थे, राइट? राइट, फरवरी वहाँ पे बहुत 2020 फरवरी 20 फरवरी का, राइट? मतलब 1920 फाइनेंशियल ईयर में जाता है, राइट? चलिए ओके, इतना ही मेरे तरफ से था, और कुछ विथ योर परमिशन कैन वी टेक फ्यू क्वेश्चंस? या बिल्कुल, yeah. First, many participants have asked the question that can we get the copy of presentation? With your permission, if you can share with all the participants, it will be really helpful for them. हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ये नमन जी इसको बड़ा कैसे करेंगे? You can stop screen sharing so that forum can be open and question answers can be taken from the above screen. In the above section, you can disconnect the stop sharing. Okay, stop sharing. Yeah. Can I ask a question? हाँ बिल्कुल सर, ये जो आपने लीन मैन्युफैक्चरिंग के बारे में यू सेड, तो हाउ इट इंप्लीमेंटेड, आई मीन व्हाट इज द प्रोसीजर, डज द मैन्युफैक्चरिंग नीड टू पे एनीथिंग, व्हाट इज द कॉस्ट स्ट्रक्चर लाइक, सो व्हाट इज द कंप्लीट रूटीन अराउंड दिस? सर इसमें है कि मैंने आपको जैसे बताया था कि इसमें 36 लाख का फाइनल प्रोजेक्ट जाएगा, उसमें से 80% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंट्रीब्यूशन रहेगा, 20% क्लस्टर का कंट्रीब्यूशन रहेगा। इसका प्रोसीजर ऐसा होता है कि पहले एक क्लस्टर फॉर्मेशन किया जाएगा 8 यूनिट का, और उसका एक पहले जो लीन जो टेक्निक है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए लीन जो एजेंट होते हैं, लीन उनका जो स्कीम चलाने के लिए उनका होता है, तो उनका फाइनेंशियल और टेक्निकल बिड इन्वाइट किया जाएगा, फिर टेक्निकल या फाइनेंशियल बिड में जो विन करते हैं उनको फिर ये प्रोजेक्ट दिया जाएगा, और ये सारे चीज क्लोजली मॉनिटरिंग होगा अंडर द प्रेजेंस ऑफ एमएसएमई ऑफिसर्स और जो नोडल एजेंसी है, जैसे कि अगर एनपीसी है या क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया है, तो ऑफिसर के अंडर में ये सारे चीज प्रोसेस होगा, फिर जैसे ये बिड फाइनल होकर जिसको दिया जाएगा फिर वो काम स्टार्ट होगा, और उनका जो भी पेमेंट रहेगा, पेमेंट टर्म जो रहेगा, ये 5 फेज में एक्चुअली इसको डिवाइड किया गया है। एक एक फेज कंप्लीट होने के बाद जब जो क्लस्टर का जो रिप्रेजेंटेटिव ही है, क्लस्टर अगर इसमें सैटिस्फाई है, साइन करते हैं, तब जाके उसको फर्स्ट फेज का पेमेंट उनका अकाउंट में जाएगा। जब तक ये सैटिस्फाई नहीं होते हैं, साइन नहीं होता है, अप्रूवल नहीं होता है, तब उनको पेमेंट नहीं जाएगा। ऐसा नहीं कि वो सपोज 36 लाख में फाइनल हुआ बिड, और 36/5 अगर मानो कि 7 लाख, एक फेज में 7 लाख जाना है, तो काम किया नहीं किया उसको 7 लाख ऐसे नहीं जाएगा। काम किया वो बताएगा आज पर जो शेड्यूल है, वो काम किया है कि नहीं किया है, सारी चीज मॉनिटरिंग होगा, और उसमें एमएसएमई ऑफिसर का उनका टाइम लेके उनका एक जॉइंट जो मॉनिटरिंग होगा, उसके बाद जब साइन सिग्नेचर होगा तब जाके उनको पेमेंट आएगा। इस टाइप का होके ये 15 आपका 1.5 साल तक ये स्कीम चलेगा, 1.5 साल का। ओके सर, आपने बोला कि 80% जो है वो एमएसएमई ऑर्गेनाइजेशन बियर करेगा, हाँ 20% जो मैन्युफैक्चरर, 20% क्लस्टर का। अभी मानो कि 8 यूनिट का एक क्लस्टर बना है, और 20% 8 यूनिट को मिलके देना है, तो इंडिविजुअल में तो बहुत कम कंट्रीब्यूशन हुआ ना, लेकिन बेनिफिट इसका बहुत है। तो ये क्लस्टर में ही ले सकते हैं या इंडिविजुअल्स भी अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए? ना ना, इंडिविजुअल नहीं, इसमें ये मिनी क्लस्टर ही बनाया जाएगा, मिनी क्लस्टर के लिए ही ये स्कीम। और मिनी क्लस्टर का मतलब ये होता है कि 8 लोग मिलके एक क्लस्टर बनाए, लेकिन इंडिविजुअली सबका प्लांट में काम होगा, सबका यूनिट में काम होगा, सबका जो फैक्ट्री में काम होगा, यानी कि 8 यूनिट, 8 फैक्ट्री है, 8 फैक्ट्री का अलग अलग सबका प्रोडक्ट है, मतलब जैसे कि प्लास्टिक है तो प्लास्टिक फील्ड भी होना चाहिए, प्लास्टिक फील्ड भी होना चाहिए, किसी का दूसरा, मतलब बहुत सारे प्रोडक्ट हो सकता है, किसी का
ए, किसी का बी, किसी का सी, ऐसे हो सकता है, लेकिन सबका प्लांट लेआउट डिजाइन अलग है, सबका प्रोसीजर अलग है, सबका मशीनरी अलग है, तो सबके हिसाब से ये लोग काम करेंगे और डिजाइन करेंगे और शेड्यूल फिक्स करेंगे। Harsharan ji, can we talk about that separately, because there are so many questions in queue, so we can justify all the questions in that case. My suggestion is, sir ka jo question tha very important, agar koi interested aise cluster banane ke liye, cluster banane ke liye, to put their name to you, group ke andar mein ya kahin par bhi usko mention karwa lo, to kya kisi ko agar aisa cluster bana ke an company ko implement karna hai to kar sakte hai, matlab स्कीम के बारे में जो बताया, इसमें कॉमन फैसिलिटी सेंटर का जो प्रोविजन जो स्कीम है उसके ऊपर ज्यादा सोचा जाए और उसको एक क्लस्टर बनाने के लिए ज्यादा उसमें काम किया जाए, तो ये बहुत बेनिफिट होगा। मतलब थैंक यू आशीष, डेफिनेटली मनन, आप इसको नोट डाउन करके मतलब इसको कर सकते हो मनन जी। श्योर श्योर, वी विल वर्क ऑन इट डेफिनेटली। मिस्टर मनन, आई हैव अ क्वेश्चन। यस सर, प्लीज गो अहेड। या एवरी प्लास्टिक एक्सपोर्टर यूजिंग प्लास्टिक रॉ मटेरियल एंड दे आर फेसिंग अ बिग चैलेंज ऑफ रॉ मटेरियल इन टू वेज। वन इज sometimes the raw material is not available even after paying a higher price. Sometimes you book the material with the company who manufacture, and by the time it comes, the market falls. So the MSME units who buys the material, in either case, is a loser. And whenever when the prices goes and it goes high as 80%, 85% of the marketed, and then nobody in the international market gives you that big rise. Even they don't give any rise once the pro forma invoice is signed or the order is received. So how MSME can help us in resolving or monitoring the polymer prices? Yes, sir. अभी तो इस टाइप का कोई है, कुछ है नहीं सिस्टम, कुछ प्रोविजन है नहीं। हमारा एक मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई के अंडर एक हमारा सिस्टर कंसर्न है जो नेशनल स्मॉल इंडस्ट्री कॉर्पोरेशन, उनका एक स्कीम है जो कि रॉ मटेरियल डिस्ट्रीब्यूशन का एक स्कीम है। तो लेकिन वो भी स्कीम अभी शायद रन नहीं कर रहा है कि नहीं सर, ये स्कीम शायद 5 साल से बंद है। बंद है। They have started with GAIL and ONGC when they were planning to come in the polymer business, but sir, they didn't work out. Yeah, they didn't work out at all. We were in close contact with NSIC Mumbai, but that scheme didn't pick up. Sir, मेरा एक इसमें मेरा submission है कि presently हमारा Ministry of MSME या DC MSME का कोई भी स्कीम ऐसा नहीं है कि कोई भी पॉलिसी ऐसा नहीं है कि जो कि आपका ये जो प्रॉब्लम है इसको सॉर्ट आउट कर सके। लेकिन इस केस में आप क्या कर सकते हैं, जो कि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, आप इंडिविजुअल नहीं होके आप एक एसोसिएशन के थ्रू से या चैम्बर के थ्रू से एक रिप्रेजेंटेशन मिनिस्ट्री को भेजिए। आप एमएसएमई मिनिस्ट्री को भेजिए, उसका कॉपी डेवलपमेंट कमिश्नर, सेक्रेटरी, सबको भेजिए। तो ये कहीं ना कहीं फिर वो हायर लेवल में ही कुछ ये लोग सॉर्ट आउट कर सकते हैं। ओके, ये आप कर सकते हैं। लेकिन आप अगर एसोसिएशन के थ्रू से जाएगा लेटर तो वो ज्यादा इम्पैक्ट है, क्योंकि मैं आपको बताऊं, अभी लास्ट वीक ही एक फाउंड्री एसोसिएशन अहमदाबाद के, उन्होंने एक ऐसा रिप्रेजेंटेशन भेजा है अप टू प्राइम मिनिस्टर नितिन गडकरी, सब सारे को भेज रहे हैं, क्योंकि उनका भी ऐसे रॉ मटेरियल का इशू है, क्योंकि बार बार बढ़ता रहता है, बार बार ये रहता है, तो मार्केट में ये लोग कंपीट नहीं कर पाते, वो वैलिड इशू है, वैलिड रीजन है, तो आपको रिप्रेजेंटेशन देना जरूरी है और ये कहीं ना कहीं आपको हेल्पफुल आएगा। ओके सर, थैंक यू। या नाउ वी हैव क्वेश्चन फ्रॉम मिस्टर आशीष दैट रिगार्डिंग द डिले, द कंपनी इज आल्सो एमएसएमई देन स्टिल दे कैन मेक अ कंप्लेंट। हां बिल्कुल, यस यस यस, there is no provision, only the jo
Defaulter is a large scale or yeah, CPS, no, not issue. So one basic question. Yeah, Mr. Vinay, please go ahead. Yeah, this MEIS has been cancelled since last almost more than 1 year, something, or it's pending, and this RODTEP is there. So can you just throw some light on this thing? What is to be done with this MEIS pending and this RODTEP is there? Is it going to replace that particular thing, or is it going to help in some way? Sorry, sir. ROD. MEIS scheme. You might be aware, we are not getting the license since last over a year or something like that. So in that case, in that. Made representation to the respective authority. So as and when any update we get from the respective authority, we'll update you as well in that regard. So council has already made several representation to respective author. But till that time, we should write down in shipping bill MEIS or RODTEP, or this. Now we get the message that register RODTEP with the this DGFT again. So more clarity on this and we'll get back to you. RODTEP, just to add it to my Naman, RODTEP probably just wait for a couple of weeks, you will get the RODTEP rates. DGFT is working on it and even the Commerce Secretary is working on it. With regard to MEIS, they're having some revenue issues and probably it will be cleared, but they've discontinued from, as you are aware, they have discontinued from this last December onwards. Last January, in fact, end of December, it was over. So they are slowly clearing it up, but they have some problem with regard to finance. So probably you have to wait. And RODTEP rate, they are going to announce within a couple of weeks maximum. Mr. Dasma Patra, our addition that MEIS for 1920 is now available and one can definitely apply it online. It is available. That's right. Yes, you're right. Ashish sir, we have one question from merchant export. Opportunity to export. So, sometimes on that, if you can briefly him. He is currently a merchant exporter want to enter into manufacturing. Okay. Right. Is a question. There is a manufacturer from merchant exporter based in Delhi. He is looking to entering into the manufacturing. So is there any MSME scheme which can guide him in this context? Matlab kehne ki ye hai ki wo manufacturing karna chahte, right? Hello. Sir, he is at such a trader right now. So manufacturing. He is a merchant exporter already export kar rahe hain. Haan, theek hai. Abhi wo manufacturing karna chahte hain, right? Right. Haan, to manufacturing kar sakte hain na, uske liye koi issue nahi hai. Unka kya issue, matlab concern kya hai? So, kuch nahi ki koi schemes hai kya MSME mein jo support. सर इसमें एमएसएमई का स्कीम नहीं है, लेकिन जो स्टार्टअप इंडिया, स्टैंडअप इंडिया है, फिर उसके बाद उनका क्या प्रोजेक्ट कॉस्ट है, अगर ये 15-25 लाख के अंदर अगर उनका प्रोजेक्ट कॉस्ट है, तो हमारा जो पीएमईजीपी स्कीम है उसके अंदर ये मतलब बेनिफिट ले सकते हैं. प्रधानमंत्री प्राइम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, इसके अंडर ये प्रोविजन ले सकते हैं, और स्टार्टअप इंडिया उसके अंदर भी ये प्रोविजन ले सकते हैं, जो कि इसके लिए उनको बैंक में जाके कंटेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ये सारे जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है यही जो फंड है ना डिस्पर्स करेंगे, जो न्यू एंटरप्रेन्योर के लिए या स्टार्टअप के लिए. और पीएमईजीपी जो स्कीम है ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई का केवीआईसी, खादी एंड विलेज इंडस्ट्री कमीशन, ये इसको रन करते हैं. तो केवी पीएमईजीपी का भी अलग से पोर्टल है, वहाँ पे बहुत इजी पोर्टल है, वो इजी एप्लीकेशन प्रोसेस है, वहाँ पे जाके वो अप्लाई कर सकते हैं, सबमिट कर सकते हैं एप्लीकेशन प्रोसेस,
और उसके बाद उनका टेलीफोनिकली या ऑनलाइन इंटरव्यू होगा और उस हिसाब से उनका जो भी प्रोजेक्ट कॉस्ट उन्होंने डिमांड किए होंगे और उसके ऊपर जितना अप्रूव होता है उसका उनका उनका चॉइस बैंक में वो जाके क्रेडिट होगा, वो कर सकते हैं। ओके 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 सर, देयर यू एक्सप्लेन्ड अबाउट द पार्टिसिपेशन इन इंटरनेशनल एंड डोमेस्टिक फेयर्स। सो वन पार्टिसिपेंट सब्सिडी ऑल साइजेस अबाउट नहीं, 6 मीटर का हमारा फिक्स है, ठीक है, आप उसके ऊपर ले सकते हो, लेकिन हमारा जो सब्सिडी होगा उसके उतना हमारा जो कैप है। आप 6 मीटर के ऊपर ले सकते हो, उसके लिए आपको हम मना नहीं करेंगे, लेकिन हम उतना ही है। हाँ, मैंने देखा वो चार्ट में, मैंने देखा तो हमारा जो कैप है हम उतना ही दे सकते हैं, सीलिंग है, अपर सीलिंग। ओके ओके, इज द डिजाइन सब्सिडी एप्लीकेबल टू गवर्नमेंट कंपनी? मींस डिजाइन का डिजाइन सब्सिडी इन द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स? सर दिस वाज माय क्वेश्चन सर। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी फैसले जो हमारे जो स्कीम है उसमें डिजाइन का क्या आता है? नो, डिजाइन क्लिनिक, आई एम टॉकिंग अबाउट द डिजाइन क्लिनिक। डिजाइन क्लिनिक, यस। हां, इफ आई गेट द डिजाइन मेड फ्रॉम एनी थर्ड पार्टी प्राइवेट कंपनी एंड वी हैव टू इन्वेस्ट हेवीली इन डिजाइन, सो कैन देयर बी अ सब्सिडी इन दैट आल्सो, और डू दीस डिजाइंस हैव टू बी मेड बाय नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन ओनली, और ओनली गवर्नमेंट कंपनीज आर टू बी इन्वॉल्व्ड? नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिजाइन इज द नोडल एजेंसी है, आप थर्ड पार्टी से करा सकते हो, लेकिन इसको अप्रूव करेगा एनआईडी। ओके ओके, मतलब वहां से पास हो के, वो चैनल से पास हो के आएगा। वन पार्टिसिपेंट इज इट पॉसिबल टू गेस सब्सिडी ऑन रिन्यूअल ऑफ ट्रेडमार्क? रिन्यूअल ऑफ ट्रेडमार्क, रिन्यूअल ऑफ ट्रेडमार्क में के लिए कोई पसंद नहीं, ओनली वन टाइम, और वो डिफरेंट एक कंपनी का डिफरेंट ट्रेडमार्क के लिए वो ले सकते हैं। ओके, वन क्विक क्वेश्चन ऑन व्हाट इज द रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉर डिलेड पेमेंट? रेट ऑफ इंटरेस्ट, यप, मैंने आपको बताया ना जो 3 times जो कंपाउंड इंटरेस्ट जो कि आरबीआई का जो सेट किया हुआ है, 3 times कंपाउंड इंटरेस्ट उनको उतना देना पड़ेगा। ओके, व्हाट आर द मेन बेनिफिट्स? एक शशांक जी ने पूछे हैं व्हाट आर द मेन बेनिफिट्स ऑफ जेड स्कीम। सर, जेड स्कीम का बेनिफिट तो ये है कि ये आपको जो आईएसओ हो गया, सी मार्किंग हो गया, ये सारे जो बेनिफिट है वो सारी चीज जेड में मिलता है। और जेड में अभी मैं आपको जो बता रहा हूँ कि हो सकता है कि जेड का अभी इसलिए पॉपुलराइज नहीं हो पा रहा है कि कहीं ना कहीं इसी को है ना कंपलसरी नहीं किया गया। अभी अगर मानो कि कल के डेट में मिनिस्ट्री कर देगा कि आपको अगर रेलवे में सप्लाई करना है तो आपको गोल्ड रेटेड सर्टिफिकेट चाहिए, या अगर आपको गैस सेक्टर में करना है तो फिर आपको सिल्वर रेटेड सर्टिफिकेट चाहिए, सिल्वर रेटेड डेट सर्टिफिकेट चाहिए, तो फिर आपको लिए सब पूरा उसी टाइम सारे भागम दौड़ स्टार्ट हो जाएगा कि हमको जेड करना ही करना है। तो ये क्या है कि ये असेसमेंट मॉडल है, मतलब पहले क्या है कि जो आईएसओ सर्टिफिकेट हो गया कि सी रेटिंग जो कोई बाहर से जो कंसेप्ट आया है, ये मैच्योरिटी मॉडल है, पर ये असेसमेंट मॉडल है, मतलब हम इसको देख सकते हैं कि हमारे सामने ये ग्रो हो रहा है, हमारा कंपनी का जो रेटिंग है ना हमारे सामने ग्रो हो रहा है, हम आज ये पोजीशन में, फर्स्ट पोजीशन में, कल हम ग्रो करके सेकंड पोजीशन में आ सकते हैं। तो जेड सर्टिफिकेट का जो मैं नमन जी एक बार फिर से मैं अपना स्कीम खोलूँ क्या, शेयर करूँ एक बार? हेलो नमन जी। यस श्योर, आपका
देखिए यहाँ पे जो ससंग जी का क्वेश्चन था बेनिफिट्स ऑफ जेड स्कीम फॉर एमएसएमई, इसमें देखिए जो मेन बेनिफिट्स हम यहाँ पे हाईलाइट कर लिए, क्रेडिबल रिकॉग्नाइजेशन फॉर इंटरनेशनल इन्वेस्टर सीकिंग इन्वेस्टमेंट इन इंडिया, पार्ट ऑफ सप्लाई चेन ऑफ नेशनल एंड इंटरनेशनल ओईएम, फिर स्ट्रीमलाइन ऑपरेशन एंड लोअर कॉस्ट, ये सारे बेनिफिट है, सुपीरियर क्वालिटी, रिड्यूस रिजेक्शन, हायर रेवेन्यू, लेस इन्वेंट्री, ये सारी चीज जो सिस्टम है ना, जो मैच्योरिटी मॉडल है, जो आशीष मैडम सारे स्कीम का जो बेनिफिट है सब इसमें आएगा, सारे जो मॉडल का इंक्रीज एनवायरमेंटल कॉन्शियसनेस एंड सोशल बेनिफिट्स, जेड मार्क टू एनेबल एन एमएसएमई टू बी सीन एज कंपनी विद डिफरेंस, ये सारी चीज तो उसमें आएगा ही आएगा, क्योंकि अगर कोई एक सर्टिफिकेट अगर लेता है तो फिर उसको तो कहीं ना कहीं तो उसका बेनिफिट होगा, तब जाके कोई सर्टिफिकेट का बारे में सोचेगा या उसके बारे में सोचेगा या उसको लेने के लिए मेहनत करेगा, उसका सेल्फ असेसमेंट करेगा, फिर डेस्कटॉप असेसमेंट करवाएगा, तो बेनिफिट तो होगा तब जाके ये करेगा। और हम तो पहले तो ये जब शुरुआत में जेड सर्टिफिकेट का जेड स्कीम का जो लॉन्च हुआ था ये काफी इंटीग्रेट पैरामीटर्स था जो कि बहुत थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा था, बहुत सारे जगह से कंप्लेन भी आया, तो हमारा लास्ट मंथ ही हमारा वीडियो कॉन्फ्रेंस में हेडक्वार्टर के साथ ये अनाउंस हुआ जो कि अभी रिनोवेशन हो गया और बिल्कुल ड्राफ्ट हो गया, इसमें 5 की जगह 3 किया है और बहुत सारे पैरामीटर इसमें हटा दिए गए हैं जो कि मेन पैरामीटर है और जो एसेंशियल पैरामीटर इसमें इंक्लूड किया गया है जो कि एक बेसिक एंटरप्रेन्योर इसको समझ सके और इसको इम्प्लीमेंट कर सके। हेलो सर, कैन आई आस्क वन क्वेश्चन? या हेलो, हाँ सर, आई एम आशीष हियर बैंगलोर से। हाँ जी सर, एक कैन यू हियर मी? यस यस वी कैन हियर यू आशीष। हाँ सर, अभी एक 3 साल पहले आई हैड अ डिलेड पेमेंट फॉर मोर देन 2 ईयर्स, ठीक है, तो इधर एमएसएमई ऑफिस में मैंने वो रिटन कंप्लेंट दिया, उनका फॉर्म सब था वो सब भर के दिया, एंड देन दे कॉल द कस्टमर ऑल्सो एंड मी ऑल्सो फॉर अ रिकंसिलिएशन मीटिंग, 3 times दे कॉल्ड एंड ऑल द 3 times द कस्टमर डिड नॉट कम, so the MSME office gave a third party judgment directing the customer to make my payment with no interest, okay, I have that order still with me, I took that order to the lawyer, okay, the lawyer says iska koi judicial standing nahi hai, it is just a reconciliation between the client and you, iska court of law mein iska koi value nahi hai ye judgment ka। सर सुनिए, इसमें मैं ऐड करूंगा, मैं जितना समझा कि आपका जो डिले पेमेंट का जो डिफॉल्टर पार्टी के साथ था, आप दोनों गए एमएसएमई ऑफिस में, जो भी सीनियर अफसर होंगे उनके सामने बैठ के आपने रिकंसिलिएशन किया और वहां पे जजमेंट हो गया कि आपको ऐसे ऐसे करना है, राइट? यही है ना? हाँ, द ऑफिस हैज डायरेक्टेड द कस्टमर टू मेक द पेमेंट टू मी। ऑफिस मींस एमएसएमई ऑफिस, एमएसएमई डीआई ऑफिस, एमएसएमई जॉइंट डायरेक्टर। सर इसका एक्चुअली कोई मतलब रहेगा नहीं, क्योंकि आपका जो एडवोकेट जो बोले हैं वो सही बोले हैं, क्योंकि एमएसएमई फैसिलिटेशन सेल होता है, वहाँ पे इंडस्ट्री कमिश्नर जो स्टेट गवर्नमेंट का जो इंडस्ट्री डिपार्टमेंट होता है उनका कमिश्नर वहाँ पे चेयरमैनशिप होते हैं, चेयरमैन होते हैं उनका चेयरमैनशिप में, ये जो कमिटी होता है वहाँ पे ये अगर रिकॉन्सिलिएशन होता, वहाँ पे अगर ये होता तो ये आपका जुडिशियल मैटर में ये कन्वर्ट होता, ये आप एमएसएमई डीएमई के ये एक्चुअली प्रोसीजर है नहीं, इसलिए ये नहीं हुआ। सही बात है, जो डिले पेमेंट एक्ट में जो लिखा गया है ये प्रोसेस का फ्लो है नहीं। हाँ सर, तो मैं समझा नहीं, देखो व्हाट इज द पॉइंट इफ यू गिव इट in my favor also judgment and I'm not able to get the payment and there is no law to support it, fayda kya hai phir ye sab scheme nikal ke? Sir, fayda kya hai ki abhi court hai na, koi ek order, koi judgment sunayega, theek hai na, agar usko jo party agar sunega nahi to uske baad kya hota hai? सर मेरे पास लॉ एंड ऑर्डर सिस्टम है ना, वहाँ पे फिर आपको उसके ऊपर चार्जेस होता है, उसके ऊपर पेनल्टी होता है या जो भी होता है,
तो सारे चीज होगा सर। मैं आपको ग्राउंड रियलिटी बताता हूँ। आई हैव एटलीस्ट 3 कस्टमर्स का ऑर्डर मैंने फाइल किया एमएसएमई में जॉइंट डायरेक्टर के सामने। ऑल द 3 कस्टमर का मेरे फेवर में आ गया। द एमएसएमई डायरेक्टेड द कस्टमर टू मेक द पेमेंट ओके, बट आज तक उसका कोई लीगल स्टैंडिंग नहीं है। सुने, नो कोर्ट सपोर्ट सीट, उसका कोई फायदा नहीं है एक्चुअली। आशीष जी आपका ग्राउंड रियलिटी, आप भले ही कुछ भी स्कीम निकाल दो बट ये कुछ चलता नहीं है इधर। आशीष जी आप सुनिए, आप जो प्रोसेस में गए हैं वो प्रोसेस ही रंग है, प्रोसेस ही गलत है। आपको है ना वो समाधान पोर्टल में, ये 3 साल पहले किया तो उसी टाइम तो समाधान पोर्टल हमारा खुल गया था। आपको उसमें ऑनलाइन पोर्टल में अगर डालते हैं तो ऑनलाइन में है ना, अगर आप सबमिट करते हैं आपका कंप्लेन तो ये पूरा अखा इंडिया आपको देखता आपका से ये जो सिस्टम को, आपका जो कंप्लेन को, तो हमारा जो सेक्रेटरी मिनिस्टर लेवल में ये सारी चीजें आपका देखता। अभी जो आपने वहाँ पे ऑफिस में जाके बात कर लिए तो इसको बारे में कौन जान पाया बताइए? आप 4 दिवस में 3-4 लोगों की बस जानकारी में रहा, फिर कोई तो जान नहीं पाया, तो इसको मॉनिटर कैसे किया जाएगा? अगर आप वो पोर्टल में अगर आपका कंप्लेन लॉन्च करते तो ये हो सकता था कि भाई सेक्रेटरी जानते, हमारा मिनिस्ट्री का सेक्रेटरी जानते, हमारा डिपार्टमेंट का डेवलपमेंट कमिश्नर जानते, हमारा डिपार्टमेंट का जॉइंट सेक्रेटरी जानते। अभी तो किसी को पता नहीं चला, तो फिर आप ग्राउंड रियलिटी आप कैसे बोल सकते हो? अच्छा सर मेरे को ये पूछना है, ये समाधान पोर्टल में अगर अपन करेंगे तो अगर मेरे फेवर में आ गया तो उसका कोई जुडिशियल स्टैंडिंग है या कोई जुडिशियल स्टैंडिंग नहीं है? सर आपके फेवर में अगर आ गया तो वो जो इंडस्ट्री कमिश्नर जिनका चेयरमैनशिप में ये कमेटी बना है वही उसी टाइम जज है। क्वासी क्वासी लीगल मैटर जो होता है ना, जो एम्पावरमेंट होता है वो वही उसी टाइम उनका वही दिया जाता है, तो वो जज ही है उसी टाइम। The means for temporary reason or for something, the fund was not allotted to the QCI. That's why the scheme or this means Z was not working at the time. Not so working, is that right. Right or wrong, sir? No, it is right. Because so last don't year... Don't understand that if someone from MSME intends to do something for particular scheme, he is interested, okay, he means they want to improve themselves in terms of the quality and standards are concerned, but when they are approaching the government, so that's not working. Sir, abhi isme hum kya bolenge? Sometimes it's a demotivating, sir. Ye to aapki baat sahi hai. Lekin last year, aapko main bataun, 2020-21 mein, कोई भी स्कीम ऑपरेट नहीं हुआ जो फाइनेंशियल जो सैंक्शन को या सब्सिडी को डील करता हो, कोई भी स्कीम ऑपरेट नहीं हुआ। क्यों? कि लास्ट ईयर का जैसे सिचुएशन था वो इस टाइप का आएगा करके हमको भी पता नहीं था, आपको भी पता नहीं था। नो बिफोर दैट आई थिंक बिफोर दैट इन मींस बिफोर कोविड वी हैड इंक्वायरी सर। तो उसी टाइम तो आप किसको इंक्वायरी किए थे, आप थोड़ा सा हमको डिटेल में बताएंगे? क्योंकि पहले तो ये स्कीम तो आई अप्रोच्ड क्यूसीआई, देयर आफ्टर दे समवन मींस गिवन मी द नंबर ऑफ अ मैडम हु वाज लुकिंग आफ्टर दैट, शी वाज इन दिल्ली एंड लेकिन सर आप लेकिन अनिल जी आपको मैं आप बताइए मेरे को, आप किसी को फोन करने का क्या जरूरत था? आप तो ऑनलाइन उसको अप्लाई करते हैं। So we wanted some information, sir. We wanted some information before getting it into. But they told me that this scheme is temporarily postponed due to the fund issue. हो सकता है सर आप है ना ये इस बारे में तो मैं अभी क्या बोलूं, लेकिन आप जो आप टॉकिंग कर रहे हैं इसके थोड़ा डिटेल में अगर हमको बताएंगे तो जाके हम किसी से बात कर पाएंगे। ये आप कब पूछे थे और वो क्या उनका आंसर आया था, क्योंकि अभी तो मेरे को कुछ पता नहीं चल रहा है कि क्या कन्वर्सेशन हुआ और कौन बोला इस टाइप का, जबकि हमारा स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई का स्कीम है,
यूसीआई तो इसको बस खाली ऑपरेट कर रहा है, जब फंड नहीं है या ऑपरेट नहीं कर रहा है या इसको पॉज कर दिया गया है, तो हमारे पास भी तो खबर आना चाहिए, हमारे पास भी तो इन्फॉर्मेशन आना चाहिए। जब हमारे पास अनिल जी आई रिक्वेस्ट आप अनिल जी आप है ना, एक काम करिए, हमारा जो ऑफिस ईमेल एड्रेस में ईमेल आईडी में एक ईमेल भेज दीजिए। ईमेल लिख दीजिए बेटर, टैक्स काउंसिल भेजिए, या मेरा हमारा ऑफिस का ईमेल आईडी आप नोट डाउन कर लीजिए। यस प्लीज, कैन यू प्लीज टाइप सर, चार्ट में मैं लिख लेता हूं। देखो पार्टी ने भी ने फोन करके राकेश भाई के सभी का नंबर ले था और फिर आई विल सेंड विद यू। ओके ओके सर, थैंक यू। सो वी आर फ्लोइंग विद द बट पॉजिटिविटी ऑफ टाइम शुड बी मोटिवेशंस और वी शुड get the questions by email and then we'll revert separately to them. Okay, you have posted email ID on this chat box. Yeah. Sir, can I ask one question? Right. So email ID is already posted. Ashish ji, can I ask one question? Yes, yes, please. Yeah, actually, we applied for the Samadhan also. Since 2.5 years before the pandemic, still it is not resolved the issue. What we should do, sir? If you are tracking what is the result, what is the status? They are just saying that we have posed a letter to the customer. That's it. No progress on that. Sir, no, sir. They are saying, matlab, who are saying? In the Samadhan, the secretary, under the collector. You are talking from which state? From Telangana, Hyderabad. Sir, आप है ना तेलंगाना जो हैदराबाद में हमारा ऑफिस है वहाँ पे एक बार जाके थोड़ा सा संपर्क करें। Okay, MSME ऑफिस को कांटेक्ट। MSME ऑफिस। Thank you, sir. क्योंकि जो स्टेट गवर्नमेंट का जो ऑफिस है तो वहाँ से वो बेटर करेस्पोंडेंस कर पाएंगे। Thank you, sir. Hello. Yeah. हाँ जी। I wanted to ask something. Am I allowed? Monakji, we can't hear you. Hello, sir. Can you hear me now? थोड़ा volume बढ़ाइए sir. Sir, मुझे 2017 में मैंने अपना business start किया था. मैं हरियाणा से हूँ. Right. मुझे sir actually business start करते time PM EGP और जो आपकी credit linked capital subsidy. Yes. जी, वो schemes जो हैं उसके बारे में initially knowledge नहीं थी. मेरे पास एक टर्म लोन भी है सर और मैं एक सीसी लिमिट भी अभी यूज कर रहा हूं, तो सर ये क्या दो स्कीम्स मैं अभी करंटली अवेल कर सकता हूं? सर पीएमईजीपी स्कीम का भी आप अवेल कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप उसमें आपको ये दिखाना पड़ेगा कि आप एक प्रोजेक्ट का एक्सपेंशन कर रहे हो। ओके, जो करंट प्रोजेक्ट है करंट प्रोजेक्ट का आप एक्सपेंशन कर रहे हो, क्योंकि उसमें एक्सिस्टिंग एंटरप्रेन्योर भी आप उसमें अप्लाई कर सकते हो और सीसी स्कीम में भी आप अप्लाई कर सकते हो। उसमें सर जैसे मेरा अभी टर्म लोन रनिंग है, 4 साल से मैं उसे चला रहा हूं अभी भी, और अभी भी पेंडिंग है वो लोन, तो सर क्या अगर मैं करीबन कितना पेंडिंग है? सर मेरा 30 लाख का लोन था सर और लगभग 11 लाख के अराउंड पेंडिंग है। तो आप एक काम करिए, आप जो पीएमईजीपी स्कीम का तो उसको कहीं पे जाने का जरूरत नहीं, उसका पोर्टल में आप अप्लाई कर लीजिए, ठीक है? ओके। और सीएलसीएस स्कीम में आप एक बार जाके बैंक में मिलिए। आपका कौन सी बैंक है? एसबीआई है सर। तो एसबीआई में एक बार जाके मिलिए कि मेरा ये स्कीम है, मतलब ये स्कीम के थ्रू में मैं अप्लाई कर सकता हूँ, तो मेरा इसमें क्या बेनिफिट मिलता है वो डिटेल में बताएं। इसलिए तो क्या कि इनको गाइडलाइन से इनको बताना ही पड़ेगा और सारी चीज, इन लोगों का भी उसमें बेनिफिट है, क्योंकि उसमें जो गवर्नमेंट का जो जो हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई का जो फंड है, ये फंड ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूट करके रखा हुआ है सारे बैंक। ओके, आप एक बार उनसे जाके मिल लीजिए तो वो बेटर बता पाएंगे कि भी जो आपका 30 लाख का अभी जो लिमिट अभी है बाकी, तो उसके क्या आपको कितना बेनिफिट मिलेगा, क्या क्या मिलेगा क्या। सर ये जो पीएमईजीपी के लिए कहाँ इसको अप्लाई करना है सर? pmegp.gov.in आप गूगल कर लेंगे कि पीएमईजीपी ऑनलाइन अप्लाई,
आपका वहां पे पोर्टल खुल जाएगा. ओके सर, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच. So I think we have almost all questions for the sir, one webinar. Question, last question, one more question. Yeah, we cannot. Sir, does MSME is thinking of having any subsidy on the virtual trade fair scheme, because now physical trade fair will not be happening for a longer period of time. Yes, yes. वर्चुअल ट्रेड फेयर स्कीम के मतलब उसके लिए भी अभी चल रहा है, क्योंकि लास्ट ईयर हम लोग एक ट्रायल में किए भी है. जो SGCCI है उनके साथ एक प्रोग्राम में मतलब ट्रेड फेयर किए हैं, तो उसके लिए तो स्पेशली कुछ शायद मैं, क्योंकि मेरा तो वो पार्ट नहीं है, लेकिन उसके लिए कुछ स्पेशली अप्रूवल मिला था. और कुछ बहुत सारे चैम्बर और एसोसिएशन की तरफ से रिप्रेजेंटेशन भी गया है हमारे सेक्रेटरी के पास कि इसके बारे में भी सोचा जाए, क्योंकि इस टाइप का पैंडेमिक सिचुएशन, ये कब एंड होगा पता नहीं है. और yes, अभी वर्चुअल yes, प्लेटफॉर्म ही चलेगा. yes, और मेरे ख्याल से वर्चुअल प्लेटफॉर्म और ज्यादा इजी है, क्योंकि मेरे ख्याल से अभी जितने पार्टिसिपेंट है, अगर हम फिजिकल करेंगे तो इतना आ नहीं पाएंगे. और कहाँ हरियाणा से, कहाँ तेलंगाना से, बेंगलोर से, हम लोग सबको देख पा रहे हैं. तो वर्चुअल एग्जीबिशन शायद ये कंसेप्ट तो अभी बहुत अंडरस्टैंडिंग है और सक्सेसफुल भी है, तो शायद इसके बारे में तो सोचा जा रहा है और मेरे ख्याल से इस साल शायद आ भी जाए. ओके सर, वन मोर क्वेश्चन सर. वी आर एन एमएसएमई, वी गॉट एक्सपोर्ट ऑर्डर्स, बट द गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल हैज रिसेंटली इशूड दिस लॉकडाउन, सो आवर फैक्ट्रीज आर क्लोज्ड एंड वी आर ऑन द वर्ज ऑफ कैंसिलेशन ऑफ द ऑर्डर्स एंड हैविंग पेनल क्लॉज. So even Flex Council has written to all the secretaries in the state and every department, but till now there has been no resolution of the problem, and now it is escalating in a very bad phase, you know, where you know we'll be obliged to give penal actions and have to pay money to our exporters if we buyers if we don't send them on time. So how can MSME help us in that direction? Flex Council is doing its best, but there is no, though I believe no, there sir, is no, no, no reply from the government. सर नो सर, इस टाइप का सिचुएशन में एमएसएमई क्या हेल्प करेगी बताइए. अभी जो स्टेट का जो पैंडेमिक सिचुएशन का जो कंट्रोलिंग है उसके ऊपर तो एमएसएमई तो है नहीं. नो एटलीस्ट पैंडेमिक सिचुएशन का एसेंशियल एडिंग एक्सपोर्ट इनटू एसेंशियल कमोडिटी, दैट इज व्हाट वी आर आस्किंग. एक्सपोर्ट इज एन एसेंशियल कमोडिटी, नदर स्टेट बिल्कुल बिल्कुल है, बट इन कलकत्ता इन एक्सपोर्ट इज नॉट हैपनिंग. सर इसके लिए जो फ्लेक्स काउंसिल जो रिप्रेजेंटेशन भेज रहा है या जो भी कर रहे हैं वो तो बहुत अच्छे हैं, और आप लोग भी अपने एसोसिएशन अपने चैम्बर के थ्रू से भी रिप्रेजेंटेशन भेजिए. ये रिप्रेजेंटेशन और आप जब मिनिस्ट्री का इंफॉर्मेशन में लाएंगे तब जाके ये कुछ होगा. इसके लिए तो कोई स्कीम या एक्ट कुछ तो है नहीं, ये तो बस बोल के कराना पड़ेगा. सर होता नहीं है सर. नहीं होता है सर, कैसे नहीं होता है, क्योंकि जो सेंसिटिव चीज है, जो भी इसमें अगर एक्सपोर्ट का सवाल है और इकोनॉमी का सवाल है तो ये चीज होगा ही होगा, आपको इसके में पहले बोलना पड़ेगा, तो ये करना पड़ेगा, रिप्रेजेंटेशन तो देना ही पड़ेगा, यही एक समाधान है उसका और कुछ नहीं. या राइट सर, थैंक यू सो मच फॉर आंसरिंग ऑल द क्वेरीज. आई थिंक वी हैव एस्केलेटेड टाइम रियली वेरी वेल, एंड थैंक यू सो मच फॉर गिविंग ऑल द आंसर्स टू विद पेशेंस टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स. Before we close, we want to make two announcement that council is organizing a webinar next week also on the it is on the research and development and importance of collaborative research and development for industry. It is on 29th of May, and also council is organizing webinar on financial market scenario for Exim Play, the way of pandemic crisis and online export bill regularization. It is scheduled on 28th May. Council is also in the process of organizing virtual buyer seller meet in the next month, so we request all the participants to take advantage of this upcoming programs of council. Members will get definitely circular on their email ID. Non members can follow all the social media channels, so you will be able to get the details about the upcoming programs. And now we request Ashish sir, and thank you for your experience and expertise and sharing your valuable time with our participants and guiding them, motivating them and encouraging them with all the MSME schemes that can help to support their existing infrastructure and existing for the increase the competitiveness to
boost their exports. Thank you so much, sir, for being with us today. We thank all the participants. Special thanks to members, committee members, all the associations who have extended hand in spreading word about this webinar to their members and helping us in generating a good participant. We hope that session was insightful for all the participants present with us. We thank you for your being with us. Kindly send your comments or feedback about the webinar or interest of your topic that council can organize for you in the future time. Thank you so much for being with us. Stay safe, stay healthy. Thank you so much. Thank you. Thank you.